Sandeep Guleria, Padam Shri, pulmonologist of excellence. जिस तरह से physiology ज़्यादा लोगों को नहीं मालूम है, pulmonology भी the medicine which is specializing in our lung function and our respiratory diseases. और कल परसों ही इनको प्रेसिडेंट साहब ने डीसी रॉय अवार्ड फॉर एक्सेलेंस से नवाजा है. We are thankful. Sir, please come to the stage, and I also request Professor K.K. Deepak, our dynamic head from AIIMS, a very grand welcome to all of you to this public lecture and panel discussion today. I invite all the speakers and panelists now to please take their seats on the dais, and since we have to cover a lot of ground, और आपका time भी बहुत ज़रूरी है, आप बहुत दूर दूर से इधर आए हैं अपना time निकाल के, efforts और energy लगा के, so I would like you to please applaud our panelists and speakers. And it is my proud privilege and humble duty to invite Professor Randeep Guleria, Padam Shri, to please open this session with his inspiring words out of great expertise and experience on the importance of exercise in our life. Thank you very much. और बहुत खुशी हो रही है देखने के लिए कि पूरा क्राउड और हॉल भरा हुआ है, which shows how much importance all of us give to exercise when it comes to our health. And I think this is a very very important subject because prevention is always better than cure. और अगर हम exercise को देखें तो उसको हम दो भागों में बांट सकते हैं. Exercise for people who are healthy to prevent diseases, and which is very important for many of us who have family history, who are obese, and we don't want to have lifestyle related diseases. And the other issue is exercise for those who have some underlying diseases, so that their disease is under better control or there is better quality of life. So, dono ko main thoda sa karunga, then we have a huge panel of experts who will really enlighten you in great detail. So there is a huge change in our lifestyle, and there is therefore a shift in diseases that we are seeing. Agar hum aankde dekhe to aaj se 15 saal pehle we were seeing a lot of what we call communicable diseases, infections, malaria, typhoid, tuberculosis. Even abhi bhi dengue hai, vector borne diseases are there, but a lot of these diseases were prominent. Lekin over the last 10 years, because of better health programs, control programs, infectious diseases has started coming down. Jitna pehle hum malaria dekhte the wo itna nahi hai, lekin hamara lifestyle usse change hua hai, kyunki hamare ghar mein chahe bacche ho chahe bade ho, ghar mein aake TV dekhna zyada ho gaya, bahar park mein jana kam ho gaya. बच्चे जो हैं बाहर फुटबॉल या क्रिकेट कम खेलते हैं, वीडियो गेम्स ज़्यादा खेलते हैं, एंड बिकॉज ऑफ दिस चेंज ऑफ लाइफस्टाइल वी सी अ लॉट ऑफ डिजीजेज विच आर लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीजेज एंड विच ब्रॉडली आर नोन एज नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज. इसमें हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, स्ट्रोक है, रेस्पिरेटरी डिजीज अगर देखें तो COPD है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज. ऑल ऑफ दीज डिजीज आर एक्चुअली राइजिंग, एंड द मैक्सिमम इंक्रीज इन इज अकरिंग इन द डिवेलपिंग वर्ल्ड, स्पेशली इंडिया एंड चाइना. Especially also contributing to this is other factors like smoking. Smoking is another factor which is contributing to increase in a lot of non-communicable diseases. Aur isliye our whole focus has to change from what we were doing in the past to more activities to control lifestyle related diseases, which is diet and exercise. And therefore it is very important for all of us, agar hum healthy rehna chahte hain to we have to have a regular exercise schedule. And that will help us to prevent diseases like diabetes, keep our joints functioning, and we have Dr. Malhotra for that, and heart diseases, which are also going to be prevented if we do regular exercises. Then there is an issue which we see, that is patients who come with chronic problems and where exercise helps them in improving their quality of life, whether it be area of pulmonary rehabilitation or general rehabilitation, there is, or whether it be physiotherapy. These are areas where there is a lot of scope.
अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो अबाउट 15-20 इयर्स अगो वी डिड अ प्रोजेक्ट वेयर वी लुक्ड एट पेशेंट्स विद एस्थमा और हमने एस्थमा वाले पेशेंट्स के साथ योगा के एफिकेसी देखने की कोशिश की एज अ फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज एज अ फॉर्म ऑफ लाइफस्टाइल और ये जो हमने प्रोजेक्ट किया था ये हमने किया था छतरपुर मंदिर के पास एक आश्रम है उनके साथ एंड व्हाट वी फाउंड एंड दिस वाज एक्चुअली डन विद द डिपार्टमेंट ऑफ फिजियोलॉजी एट दैट पॉइंट इन टाइम एंड वी पब्लिश्ड दिस पेपर ऑल्सो व्हाट वी फाउंड वाज कि जो लोग एस्थमा की दवाई लेते थे और साथ में योगा करते थे एक्सरसाइज करते थे एस्थमा कंट्रोल वॉज मच बेटर इन देम द रिक्वायरमेंट ऑफ मेडिकेशन केम डाउन सिग्निफिकेंटली एंड दे हैड अ बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ उसके बाद हमने एक और प्रोजेक्ट किया सीओपीडी पेशेंट्स पे इन लुकिंग एट रोल ऑफ पल्मोनरी रिहैबिलिटेशन इन सीओपीडी उनसे हमने एक हमारा एक डिपार्टमेंट में रिहैबिलिटेशन सेंटर है एक्सरसाइज कराई उनसे और ये देखा कि अगर हम एक्सरसाइज कराते हैं अपने सीओपीडी पेशेंट्स को और कुछ ऐसे पेशेंट थे जिनको ऑक्सीजन की जरूरत थी जो होम पे घर पे होम लॉन्ग टर्म ऑक्सीजन थेरेपी ले रहे थे विद गुड एक्सरसाइज अपर लिम लोअर लिम एक्सरसाइज ब्रीदिंग एक्सरसाइज वन वॉज एबल टू इम्प्रूव देयर मसल स्ट्रेंथ सो मच कि ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट केम डाउन एंड दे हैड अ मच बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ एक्ट उसमें ये भी हमने ब्लड टेस्ट भी किए और ये भी देखा कि अगर हम एक्सरसाइज करते हैं तो ब्लड में जो इन्फ्लेमेशन होती है जिससे और बीमारियां हो सकती हैं जैसे स्ट्रोक हो सकता है एथेरोस्क्लेरोसिस हो सकता है इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स ऑल्सो केम डाउन सजेस्टिंग दैट एक्सरसाइज नॉट ओनली हेल्प्स इन इम्प्रूविंग योर मसल स्ट्रेंथ बट ऑल्सो डिक्रीज एयरवे इन्फ्लेमेशन इन द ब्लड ऑल्सो फिर हमने सोचा अगर हम एक्सरसाइज देखते हैं तो हमारे कंट्री में एक्सरसाइज के लिए सबसे बेस्ट है योगा इट इज इजी कॉस्ट इफेक्टिव एज कंपेयर टू एक्सरसाइज विच वी डू इन द वेस्ट विच इज ट्रेडमिल करो साइकिलिंग करो हर जगह ये एक्सरसाइज नहीं हो सकती क्योंकि ये रिहैबिलिटेशन सेंटर जैसे एम्स में छोटे शहरों में नहीं हो सकता हम सब लोगों के पास वो नहीं कि हम जिम में जाएं और जिम में मशीनों के साथ एक्सरसाइज करें तो हमने एक स्टडी की जिसमें कुछ पेशेंट्स को हमने योगा कराया और कुछ को हमने रिहैबिलिटेशन कराया जो सीओपीडी के पेशेंट्स थे रैंडमाइज स्टडी थी मतलब रैंडमली उनको दो सेक्टर्स में भाग करके ये स्टडी किया था और ये हमने देखा कि अगर हम योगा भी करें प्रॉपर स्ट्रक्चर योगा प्रोग्राम इट इज एज इफेक्टिव एज पल्मोनरी रिहैबिलिटेशन बोथ इन वेरियस पैरामीटर्स जैसे हम कहते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ सीओपीडी में देखते हैं 6 मिनट वॉक टेस्ट इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स दोनों जो कम हुए वो योगा में भी कम हुए और एक्सरसाइज में भी कम हुए तो इसलिए अगर हम एक्सरसाइज रेगुलरली करें चाहे वो योगा हो चाहे वो स्टैंडर्ड एक्सरसाइज हो जो लोगों को रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हैं या कार्डियक प्रॉब्लम्स हैं दे विल हैव अ मेजर बेनिफिट एंड देयरफॉर इट्स इंपॉर्टेंट कि हम चाहे हम स्वस्थ हों चाहे कुछ हमें बीमारी हो रेगुलरली एक्सरसाइज शुड बिकम अ हैबिट एज फार एज वी आर कंसर्न देर इज अ लॉट ऑफ डेटा विच सपोर्ट्स द यूज ऑफ एक्सरसाइज इन अदर डिजीज ऑल्सो एंड आई एम श्योर वी हैव एन एक्सपर्ट पैनल विच विल फर्दर एनलाइटन यू So this is all that I wanted to say and I'm really happy to see a full house today. Thank you very much. जब आगाज इतना अच्छा रहा है तो जाहिर है अंजाम भी अच्छा होगा धन्यवाद निदेशक महोदय It is my pleasant duty now to carry this forward and invite Professor K.K. Deepak, DSC, in yoga medicine recently he's been conferred and our very dynamic head of the department of physiology who's charged with the corporate social responsibility and academic responsibility of having an interface physiology for good health for you I invite him to tell us the physiological benefits of exercise ki sharir kriya vigyan mein kya kya labh hain vyayam karne ke Thank you, Dr. Kocher. Namaskar ji. I want some energy to come out from the audience. Thank you so much. हम लोगों के पास बहुत सारे एक्सपर्ट हैं यहाँ पर और इसके पहले मैं डायरेक्टर सर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया जी का अभिनंदन करूँगा And respected sir, thank you very much. He recently joined and we are very energetic to work with him. And my अन्य साथी Dr. Rajesh Malhotra, Dr. Sanjay Wadhwa, Dr. Shefali Gulati, Dr. Sandeep Seth, Dr. Geeta Handa, Dr. Anil Goswami, Dr. Alka Mohan, Dr. Asmita Patil, and हमारी संचालक Dr. Kaval Kochar. I'll take 5 minutes or so, क्योंकि इतनी बड़ी पैनल है
और ये पैनल आपको काफ़ी सारी बातें बताएंगी और हम बाद में चाहेंगे कि हम आपसे क्वेश्चन आंसर भी करें, थोड़ी गुफ्तगू होना चाहिए, थोड़ी पूछताछ होना चाहिए ताकि आपकी बात भी सुनेंगे। तो उस हिसाब से हम लोगों ने इसको किया हुआ है। तो मैं ये जो बात बताना चाहता हूँ, बहुत मोटी मोटी और सिंपल बात बताना चाहता हूँ एज ए टू सेट द बॉल रोलिंग। तो उसके लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि ये एक्सरसाइज के फ़ायदे आप सबको पता है, लेकिन पता होने से फ़ायदा नहीं है जब तक आप उसका फ़ायदा नहीं लें। जब तक आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो आपको कोई फ़ायदा नहीं है। फ़ायदा पता होने से कोई फ़ायदा नहीं जब तक आप उसको नहीं करें। तो सबसे पहले आप लोग ये पूर्ण लें कि आप इसके बाद जाके कम से कम आध घंटे एक्सरसाइज करें और कम से कम इसको रेगुलर लेके आएँ। जो किताबों में लिखा हुआ है कि इससे क्या फ़ायदा है सबको पता है, फिर भी जानना जरूरी है कि हम लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं, और एक्सरसाइज तब तक नहीं करते हैं जब तक कि उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और कब जरूरत पड़ती है? जब पहली बार बिस्तर पर पड़ते हैं। जब आप पहली बार बीमार पड़ते हैं तब आप जाके एक्सरसाइज करते हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि यदि आप एक्सरसाइज करेंगे तो बीमार नहीं पड़ेंगे, बिस्तर पर नहीं पड़ेंगे, सबसे बड़ी ये बात है। तो ये इम्पोर्टेंट है, ये पढ़ लें आप। यदि आप पढ़ लेते हैं तो हम लोगों का प्रयास एक सफल प्रयास होगा। एक्सरसाइज के बहुत सारे फायदे हैं जो हम यहाँ पर हम लोगों ने लिस्ट किए हैं, और उसे जैसे कि वेट कम होता है, इससे स्टेमिना और एंड्योरेंस कम होता है। यदि आपकी ट्रेन छूट रही है तो आप एक्सरसाइज करते हैं तो आप पकड़ के दौड़ के पकड़ पाएंगे। यदि आप एक्सरसाइज नहीं किया तो आपका स्टेमिना नहीं होता है। सबसे बड़ी बात ये बोन हेल्थ को अच्छी बताता है। प्रोफेसर राजेश मल्होत्रा उसके बारे में आगे बात करेंगे। और इससे एक आपका मूड अच्छा होता है, और एक ये कॉग्निशन को ठीक करता है, आपके नॉलेज को ठीक करता है। एक स्टडी हम लोगों ने की थी दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल के साथ में, जब वो ट्रीटमेंट सेंटर होता था, हम लोगों ने ये देखा कि क्या हम एक्सरसाइज देके जो ओपियोइड डिपेंडेंट सिंड्रोम के पेशेंट हैं उनको कुछ फ़ायदा उठा सकते हैं कि नहीं उठा सकते। डॉक्टर डी मोहन होते थे डॉक्टर, उनके साथ मिलकर हम लोगों ने काम किया और एक बहुत अच्छी स्टडी की, जिसमें हम लोगों ने जो ड्रग एडिक्शन के पेशेंट थे उनको साइक्लिक एक्सरसाइज इन ए कंट्रोल मैनर दी, और दूसरा जो पेशेंट ग्रुप था उसमें नॉर्मल जो पेशेंट टेस्ट करते थे। और ये एक्सरसाइज करने के बाद हम लोगों ने चैलेंज टेस्ट किया, नैलॉक्सन चैलेंज टेस्ट होता है, वो टेस्ट किया और फ़ायदा किया। हम लोगों ने देखा यदि ओपियोइड डिपेंडेंट सिंड्रोम का पेशेंट भी यदि एक्सरसाइज करता है तो वो बॉडी के अंदर अपना ओपियोइड बनाना शुरू कर देता है। ये नॉन फैक्ट है कि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आप उसको एंजॉय करते हैं। क्यों एंजॉय करते हैं? इसलिए एंजॉय करते हैं कि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर एक ओपियोइड, एक एंडोर्फिन्स होते हैं, वो सब्सटेंस बनने लगते हैं और आप उसको एडिक्टेड हो जाते हो। तो एक बार एक्सरसाइज शुरू कर देंगे, बॉडी के अंदर रिलीज होंगे केमिकल कंपाउंड्स जो एंडोर्फिन्स होते हैं, और उसे आप एंजॉय करेंगे तो आप सस्टेन कर पाते हो। इसलिए देखा होगा दौड़ने वाले दौड़ते रहते हैं, तो इसलिए आप दौड़ना शुरू कर दीजिए, एक्सरसाइज करना शुरू कर दीजिए, वॉकिंग कीजिए, तो आप भी यूज टू हो जाएंगे। तो ये इस तरह से इसके बहुत सारे फायदे हैं जिनका एविडेंस ऑलरेडी अवेलेबल है। और आगे की बात करते हैं, इससे बहुत अच्छी स्लीप होती है। कुछ 3-4 हफ्ते पहले हम लोगों ने एक और स्लीप पे किया था, प्रोफेसर मलिक थे, उन्होंने हमने बताया था कि स्लीप का और एक्सरसाइज का बहुत संबंध है, बहुत बड़ा संबंध है। जो एक्सरसाइज करते हैं उनको अच्छी स्लीप आती है, और उसका एक फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म भी अवेलेबल है। आगे ये है कि जब एक्सरसाइज करते हैं तो आपका फैमिली लाइफ ठीक रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है आज के ज़माने में। फैमिली को संभालना ही बहुत मुश्किल हो गया आजकल, देख रहे हैं यंगस्टर्स को हम लोग देख रहे हैं, तो इट्स इंपॉर्टेंट कि वो फैमिली लाइफ को ठीक रखने के लिए थोड़ा मूड भी ठीक रखें और थोड़ा फैमिली लाइफ भी ठीक रहती है। ये है कि एक्सरसाइज कैन बी यू कैन प्ले विद, एक फन भी है। तो आप ये फन करेंगे तो सोशल इंटरेक्शन होता है। आप सुबह सुबह मॉर्निंग में जाएंगे लोधी गार्डन हो कहीं भी, आप अपना एक ग्रुप बना लीजिए, तो ग्रुप बनाने से एक्सरसाइज अच्छी होती है। अभी इसके पहले हम लोग डिस्कस करते अकेले एक्सरसाइज करना चाहिए कि साथ में करना चाहिए। यदि कोई साथी है तो वो एक कॉम्पिटिशन की फीलिंग देता है, और जब कॉम्पिटिशन की फीलिंग होती है तो आप हमेशा 4 मिनट ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं। अकेले आपको लगेगा 5 मिनट में 10 मिनट में ख़त्म कर देंगे, लेकिन आप यदि किसी साथी के साथ जाते हैं और लाइफ पार्टनर के साथ जाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, तो आप जाके अच्छी एक्सरसाइज कर सकते हैं। और उसके बाद ये है कि ये आप यदि एक्सरसाइज करते हैं, जैसे कि डॉक्टर साहब ने बताया, ये प्रिवेंशन होता है इलनेस, बहुत सारी इलनेस हैं जो इससे बीमारी कम हो जाती है। मैं एक फिजियोलॉजिस्ट हूँ, मैं थोड़ा सा लाइट दूंगा कि एक्सरसाइज हेल्प क्यों करती है आपको। कुछ एग्जाम्पल सर ने दिए थे, कुछ एग्जाम्पल हमने दिए। ये इंपॉर्टेंट है कि एक्सरसाइज एक ऐसी इंटरवेंशन है बॉडी के सारे पार्ट्स को अफेक्ट करती है। ऐसा कोई पार्ट
नहीं है, जो अछूता है, जो जिसमें आपको कोई फायदा नहीं होता है, जो कि मैंने यहाँ पर गिनाया हुआ है, ये सारे अंग हैं, ये तो कुछ हैं, इसके अलावा भी जो है अंग हैं, फॉर एग्जांपल स्किन है जो हमने लिखा नहीं है, वो उसमें भी ग्लोइंग आती है, जो लोग एक्सरसाइज करते हैं उनकी स्किन ग्लो करती है। तो फिर यदि आप एक्सरसाइज कर लेते हैं तो आपको ये सब केमिकल्स लगाने की जरूरत नहीं है। तो इसमें आगे देखेंगे कि क्या होगा। देखिए, यदि आप एक्सरसाइज करते हैं तो ब्रेन का मेंटल फंक्शन ठीक होता है, स्ट्रेस रिलीफ होता है, रेस्पिरेशन की ऑलरेडी बात हो चुकी है, यदि आप एक्सरसाइज करते हैं तो लंग का फंक्शन ठीक हो जाता है। सबसे बड़ी बात है, यदि आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी मसल हेल्थ ठीक होती है, मसल हेल्थ ठीक होती है तो बोन हेल्थ ठीक होती है, और यदि आप एक्सरसाइज करते हैं तो फैमिली लाइफ जैसे कि बात की वो ठीक होती है, ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है, आपका डाइजेशन भी ठीक होता है, जो जीआईटी का सर्कुलेशन है वो आप जब एक्सरसाइज करते हैं तो काफी 2 घंटे का शिफ्ट होता है, उससे आपका ये ठीक रहता है, और जब एक्सरसाइज करते हैं बहुत सारे हॉर्मोन्स केमिकल सब्सटेंस निकलते हैं, कुछ हैप्पी हॉर्मोन्स जिसको बोल सकते हैं वो निकलते हैं, वो बॉडी का जो ब्लड को है बहुत अच्छे से सर्कुलेट करते हैं, एक डिस्ट्रीब्यूटेड कंट्रोल होता है, कहीं ज़्यादा बढ़ जाता है चाहिए वहाँ पर, कहीं जाना नहीं चाहिए उस वक्त वापस आ जाता है, तो इस तरह से मसल में ज़्यादा बढ़ जाएगा सब जगह, तो एक डिस्ट्रीब्यूटेड कंट्रोल होता है, आपके पास लिमिटेड सप्लाईज हैं उनको अच्छे से वो सर्कुलेट करते हैं, और इस तरह से स्केलेटल मसल का फंक्शन बिल्कुल ठीक होता है, यू कैन डू मसल बिल्डिंग बाय डूइंग एक्सरसाइज, और हार्ट की तो बात ही क्या करना, डॉक्टर संदीप सेठ आएंगे बताएंगे हार्ट का सबसे बड़ा हेल्थ, हार्ट हेल्थ है, केवल एक्सरसाइज से बहुत अच्छी हो सकती है। अब ऐसे हम बताएंगे ऐसा क्यों होता है, और ये मेरी लास्ट स्लाइड होगी, और हम इसमें बताएंगे कि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तब आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम है इसका स्टिमुलेशन होता है, क्योंकि आप रिफ्लेक्सेस को यूज करते हैं, नर्व को यूज करते हैं, आप इवन इन एडवांस में आपकी हार्ट रेट एंटिसिपेट में बढ़ती है, एडवांस में ऑर्गेनाइज रहती है एक्सरसाइज करने से, ये फायदा, तो आपका जो नर्वस जो टोन अप होता है मसल का वो टोन अप रहता है जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो, ये और एक सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन होता है एक्सरसाइज करते हैं, उसे एक डिस्ट्रीब्यूटेड ब्लड कंट्रोल मिलता है, और एक एपिसोडिक होता है, जब भी आप एक्सरसाइज करेंगे तो आपका सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन होगा, फिर रिलैक्स हो जाएगा आप, फिर तो ये आपको एक हेल्दी स्टिमुलस देता है, और उसके बाद बाय रिलीजिंग केमिकल मैसेंजर्स जैसे हमने बताया बहुत सारे हॉर्मोन्स हैं जो आप डिस्कस किए जाएंगे, और उससे आपका पूरा बॉडी का एक तरह से सर्कुलेशन होता है। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट ये भी है, जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो मैकेनिकल स्टिमुलेशन ऑफ मसल्स होता है, जिसमें मसल्स पे दबाव पड़ता है, मसल पर खिंचाव होता है, वो बहुत जरूरी है, मसल पर खिंचाव बहुत जरूरी है, यदि आप देखा जाए मसल का खिंचाव पैसिवली भी किया जाए जैसे पीएमआर में बाकी जगह करते हैं बाकी, तो उससे भी फायदा होता है। अब नवजात बच्चे को आप देखोगे जो आके उसकी मालिश होती है वो भी एक इसी पे पार्ट है, तो इससे वो फायदा मैकेनिज्म वही है, जो ब्लड वेसल्स हैं उनका भी उन पर भी तनाव पड़ता है, वो खींचती हैं, उसके खींचने से ब्लड जो लोकल फैक्टर्स होते हैं बहुत सारे लोकल फैक्टर हैं जो आपका ब्लड फ्लो बढ़ा देते हैं, जैसे कि आप मसाज से भी आपका लोकल ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, वो भी इसी का कंपोनेंट है। एक्सरसाइज तो नेचुरल मसाज है, जब आप एक्सरसाइज करेंगे सारी बॉडी से तो आपका नेचुरल मसाज हो जाएगा। उसी तरह से एक मैकेनिकल स्टिमुलेशन ऑफ बोन्स होता है, जब बोन्स पे जो मसल है उन पर खिंचाव पड़ता है, जो खिंचाव पड़ता है उसकी स्टिमुलस की वजह से मसल की ग्रोथ होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि देयर सम एक्सरसाइज जिसे आपका मसल का स्ट्रांग बना सकते हैं, यदि आपका पुल खत्म हो जाएगा तो मसल, जैसे कोई आदमी यदि 2 महीने तक लेटा रहेगा या 15 दिन तक लेटा रहेगा तो उसकी मसल कमजोर हो जाएगी, उससे उसकी बोन भी खत्म हो जाएगी, 2 महीने में तो उसकी बोन्स काफी इतनी खत्म हो जाएंगी कि वो खड़े होने पे ऑस्टियोपोरोसिस होने पे गिरने पे चोट लगने का डर रहता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सबसे होने से क्या होता है, सबसे बड़ी चीज होती है जो ब्लड सर्कुलेशन थ्रू आउट द बॉडी वो काफी अच्छा बढ़ जाता है, और ब्लड सर्कुलेशन तो ऑक्सीजन भी मिलने लगती है, और एक बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ता है, ये नेचर है ना इतना अच्छा डिवाइस दिया है कि जब आप एक्सरसाइज करते हो तो बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। यदि आपने एक्सरसाइज दिन में की है आफ्टरनून में कभी की है तो 2-3 घंटे तक आपको बॉडी टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, जब शाम को आप आते हैं जैसे बॉडी टेम्परेचर कम होता है वो स्टिमुलस देता है आपको सोने के लिए, सो टेम्परेचर चेंज से ही आपका एक सडनली सिग्नल मिल जाता है कि आपको आप सोना है। द बॉडी हैज डिवाइस द नेचर हैज डिवाइस सच ए ब्यूटिफुल बॉडी, इतनी सुंदर बनाई हुई है एक्सरसाइज करने के लिए, और हमको उसको संभाल के रखना चाहिए। बस इन्हीं कुछ शब्दों के साथ मैं बोलूँगा एक लास्ट सेंटेंस, यदि एक्सरसाइज को एक दवाई के रूप में मिलती तो ये मैं सोचता हूँ सबसे ज्यादा प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन होती।
सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। हम लोग आगे बात करते रहेंगे। कैन आई आस्क वन क्वेश्चन? आई थिंक वी विल टेक द क्वेश्चंस लेटर। आप सबको पर्चियां दी जाएंगी, आप अपने सवाल, नाम और मोबाइल नंबर उस पर लिख दीजिए। हम मैक्सिमम कोशिश करेंगे आपके सवालों का निदान किया जाए, जो नहीं हो पाएगा तो हम आपको अपना मेल एड्रेस भी देंगे और उस पर फिर ये हमारी लड़ी चलती रहेगी। दिस इज जस्ट द बिगिनिंग। इट इज़ नाउ माय प्लेजेंट ड्यूटी टू थैंक डॉक्टर दीपक, जिन्होंने हमें बताया कि फिजियोलॉजी किस तरह से एक्ट होता है और किस तरह से कंडीशनिंग और डीकंडीशनिंग होती है और किस तरह से आजकल आप गूगल भी करेंगे एक्सरसाइज द न्यू पावर पिल पॉलीपिल, है ना, हार्ट डिजीज में पॉलीपिल दी जाती है, तो एक्सरसाइज के भी इसी तरह से पॉली फायदे हैं, खूब सारे फायदे हैं। आई नाउ इनवाइट प्रोफेसर राजेश मल्होत्रा। आई वॉन्ट एवरीबडी टू अपलॉड आवर क्लिनिशियन फ्रेंड्स, दे हैव कम आउट फ्रॉम द ओटीज एंड ओपीडीज टू स्पेयर टाइम फॉर दिस नोबल कॉज। धन्यवाद डॉक्टर कोचर, नमस्कार। माननीय निदेशक महोदय, मंचासी, मेरे साथी संकाय सदस्य, सभागार में उपस्थित देवी और सज्जनों, मैं डॉक्टर मल्होत्रा हूँ और बहुत सारी चीज़ें बहुत अच्छी जो डॉक्टर दीपक ने कही पहले मैं उन्हीं से ही शुरू करता हूँ। लेकिन उससे पहले आपको ये बताता हूँ कि आपका शरीर एक मशीन है, अगर आपकी कार है उसमें ब्रेक ऑयल, इंजन ऑयल और कार्बोरेटर साफ चाहिए, आपको अच्छी नींद, अच्छी एक्सरसाइज और अच्छा न्यूट्रिशन, ये तीन चीजें ठीक रखेंगे तो आपकी बॉडी एकदम फिट रहेगी। और जैसा अभी डॉक्टर दीपक ने कहा कि अगर आप बेड पे लेट गए तो लेटे रह जाएंगे, हम कहते हैं मूव इट और लूज इट, जो आप शरीर का अंग चलाते रहेंगे वो चलता रहेगा, जिसका आप प्रयोग करना बंद कर देंगे वो खत्म हो जाएगा। और ये याद रखिए कि आपके सबसे जो अच्छी संपत्ति है वो आपका स्वास्थ्य है, और उसके लिए एक्सरसाइज से क्या फायदे है डॉक्टर दीपक ने अभी बहुत अच्छे से बताया है, इसके ऊपर अभी हम और समय नहीं लगाएंगे। लेकिन हम ये जरूर कहेंगे कि बहुत सारी स्टडी हुई है जिसमें ये दिखाया गया कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है आपकी एक्टिविटी कम होती है, और ये सबसे ज्यादा देखा जाता है 65 और 85 साल की उम्र में। और मुश्किल ये है कि जब तक हम यहाँ पहुंचते नहीं हम चिंता करनी शुरू करते नहीं, हमें यहाँ चिंता करनी चाहिए कि हमें कितनी एक्टिविटी करनी है। और 65 के करीब जब आप पहुंचते हैं तब ये देखा गया कि ज्यादातर लोगों की एक्टिविटी तब कम होना शुरू होती है और कम होती चली जाती है। और जैसा कि निदेशक महोदय ने कहा कि अब ये जो कम चलने वाली प्रॉब्लम है ये पूरे विश्व में एक महामारी की तरह बन गई है, इसको बार बार लोग बता रहे हैं कि ये जो लोग कम चलते हैं इससे आर्थिक नुकसान होता है, सामाजिक नुकसान होता है और इवन एनवायरमेंट पे असर पड़ता है। और अगर हम ये देखें कि ना चलने से क्या होता है, अगर आप नहीं चलते तो आपकी मरने की संभावना बढ़ जाती है, उसी तरह से जिस तरह से कि हाई ब्लड प्रेशर से, तंबाकू से और डायबिटीज से, और जबकि ये फिजिकल इनएक्टिविटी जो है ये मोटापे से भी ज्यादा खतरनाक बीमारी है, ज्यादा जानलेवा बीमारी है। अगर आप नहीं चलते तो आपकी मृत्यु के चांस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, जैसे अगर आपकी आयु 40 वर्ष की हुई, जैसे जैसे आप अपनी एक्टिविटी बढ़ाते हैं आपकी मृत्यु का खतरा कम होता जाता है, और जैसे जैसे आप अपनी एक्टिविटी बढ़ाते हैं आपके जीवन में साल जो है ऐड होते जाते हैं। तो अगर आप यहाँ पे इस स्केल पे करते हैं तो आपकी 3 साल आयु बढ़ जाती है, अगर आप 40 साल के हैं तो आप मौत को डिफीट कर रहे हैं, अपनी आयु में साल ऐड कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, बाकी जितनी बीमारियां हैं, क्रॉनिक बीमारियां हैं, चाहे वो फेफड़ों की हो, हृदय की हो, कोई भी हो, उनके होने की संभावना जो कम हो जाती है अगर आप फिजिकली एक्टिव होते हैं, और कम से कम 20% खतरा ऐसा बताया गया है कि कम हो जाता है अगर आप फिजिकली एक्टिव होते हैं इन सब बीमारियों से ग्रस्त होने का। तो जो सिर्फ बचाव के लिए ही नहीं, इलाज के लिए भी इन सारी बीमारियों में, कैंसर, डायबिटीज, कुछ के आपको बताया भी गया निदेशक साहब ने अभी कहा कि अस्थमा में, लंग्स की बीमारियों में, कई तरह की बीमारियों में इसको उपचार की तरह भी लिया जाता है। इवन ऑस्टियोआर्थराइटिस जो घुटने का होता है उसमें भी पहली सीढ़ी यही होती है कि हम आपको घुटने की वर्जिश बताते हैं और कुछ परहेज बताते हैं। तो अगर आप ये सोचते हैं कि गाड़ी चलती भी रहेगी और उसमें पेट्रोल भी नहीं डालना पड़ेगा तो ये एक आपका जो है मिथ्या है, जो कि भंग होने का बहुत सीरियस खतरा है।
तो आप ये इससे बच नहीं सकते, आपको एक्सरसाइज अगर इन सब बीमारियों से बचना है तो एक्सरसाइज करनी ही होगी। डॉक्टर दीपक ने दिखाया पूरे शरीर पे उसका असर होता है, पूरे शरीर के अंग ठीक से काम करते हैं अगर आप एक्सरसाइज रेगुलरली करते हैं। जैसे उन्होंने कॉग्निटिव फंक्शन बताया, बुढ़ापे में जब आप सठियाने लगते हैं अगर आप एक्सरसाइज ज्यादा करते हैं तो आपके सठियाने के चांस भी कम हो जाते हैं, तो आपको बीवी की बातें भी नहीं सुननी पड़ती है। और अगर आप चलते हैं कम और फिर उम्र के साथ तमगा तो लग ही जाता है, और उसको प्रूव करना तो जरूरी नहीं है ऐसी बातें करके, तो जब आप 60 के हो जाते हैं तो फिर आपको थोड़ा ख्याल रखना पड़ता है कैसी बात की जाए। अगर आप 2 घंटे बैठे और 2 मिनट के लिए अगर आप उठ के चल फिर लिए तो आपकी ब्लड शुगर और फूड को इंसुलिन की रिस्पॉन्स इंप्रूवमेंट हो जाती है। जस्ट अगर आप इसके बारे में एक जरा विचार करें, 2 घंटे से आप बैठे 2 मिनट के लिए उठे, उसका भी शरीर पे इतना अच्छा प्रभाव होता है। लेकिन ये बात दूसरों को नसीहत वाली ज्यादा है, क्योंकि कई बार हम लोग ओपीडी में 6-6, 8-8 घंटे बैठे रहते हैं लेकिन हम ब्लड शुगर नहीं चेक कराते उस समय। और डॉक्टर दीपक ने कहा कि अगर बोतल में आती सब पीते, मैं कहता हूँ अगर गोली आती तो सब खा लेते। तो अगर गोली मिल जाती तो जैसे शुगर की होती है, हाई ब्लड प्रेशर की होती है, गोली ऐसी भी होती, काश कि उसको खा लेते तो एक्सरसाइज नहीं करनी पड़ती। या ऐसा है कोई जादुई इलाज आ जाए कि वजन कम करने के लिए, वो भी कर सकते हैं, तरह तरह की क्रीम लगा सकते हैं, उसके बाद 10 किलोमीटर दौड़े आपका वजन जरूर कम होगा, उसमें कोई शक नहीं है। तो एक्सरसाइज वाकई में एक दवाई है, और एक तरह से अगर आप देखें तो ये आपकी वैक्सीन है जो आपको फ्यूचर में होने वाली बीमारियों से बचाने वाली है। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज होती है कि हम एक्सरसाइज को कैसे क्वांटिटेट करते हैं, कैसे नापते हैं कितनी एक्सरसाइज हुई। और हमारा तो ऐसा होता है कि बहुत सारी लेडीज हमारी ओपीडी में आती है, तुम कहते हैं जी बहन जी आप एक्सरसाइज करो, डॉक्टर साहब सारे दिन तो मेरी एक्सरसाइज होती रहती है ऊपर नीचे रसोई में बाहर। तुमको समझाना पड़ता है कि एक्सर्शन और एक्सरसाइज में फर्क होता है। और दूसरी बात यह है कि जिन भी मापदंड से हम एक्सरसाइज नापते हैं उनमें आपकी रूटीन एक्टिविटीज इवन माइंड एक्सरसाइज में भी नहीं होती। और ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर एक व्यक्ति 1 मिनट तक बैठा रहे तो जितनी वो एनर्जी कैलोरीज यूज करता है वो 1.25 कैलोरी होती है। तो अगर आप 5 कैलोरी यूज करते हैं तो हम कहते हैं आपने 4 MET कर लिया, मतलब आपने रेस्ट के मुकाबले 4 एक्सरसाइज कर लिया। तो 4 तक माइल्ड एक्सरसाइज है, 4 से 8 तक स्ट्रॉन्ग अच्छी मॉडरेट एक्सरसाइज है, और 10 से ऊपर बड़ी सीवियर एक्सरसाइज है। तो जितनी हम डे टू डे एक्टिविटीज करते हैं उन डे टू डे एक्टिविटीज में 2, 2.5, 3 तक ही एमिटी होता है, और इतनी ही आप कैलोरी यूज करते हैं जितनी कि आप बैठे हुए करते रेस्ट पे, उससे सिर्फ 2 या 2.5 गुना ही करते हैं, जबकि आपको कम से कम 4 से 5 गुना करनी है। इसलिए सिवाय ऐसी एक्टिविटीज के जैसे पार्क में आपने बागवानी करनी है, वो गार्डनिंग करनी है, वो शायद 5 के करीब जाती है, नहीं तो आपकी डेली एक्टिविटीज काफी नहीं है, आपको एक्सरसाइज करना ही पड़ेगा। और ये आप देखें अगर आप सीढ़ियां चढ़ते हैं तो जितनी ऊंची सीढ़ी चढ़ते हैं और जितने ज्यादा कदम हर मिनट में लेते हैं उतना आपका एनर्जी एक्सपेंडिचर बढ़ता जाता है, आपकी फिजियोलॉजी बेटर होती जाती है। इसी तरह जब आप चलते हैं कितनी स्पीड से चल रहे हैं, जैसे जैसे स्पीड बढ़ती जाती है आप पतले होते जाते हैं, घुटने खराब होते जाते हैं, क्योंकि ज्यादा तेज चलने से घुटनों पर ज्यादा जोर पड़ता है। हर चीज का सोल्यूशन पॉसिबल नहीं है लेकिन आपको कुछ मॉडरेट रखना पड़ेगा। और ये किताब है हिंदी और इंग्लिश दोनों में जो कुछ समय पहले मैंने लिखी थी, काफी साल हो गए हैं, इसमें एक्सरसाइजेस फॉर बोन हेल्थ, कौन सी एक्सरसाइजेस हड्डियों के लिए अच्छी है, कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए, कितनी करनी चाहिए, उसके क्या फायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं। अभी ऑलरेडी डॉक्टर दीपक ने बताया कि जब आप एक्सरसाइज करते हैं आपकी मांसपेशियां मजबूत होती है, आपकी हड्डियां मजबूत होती है, लेकिन हड्डियों को मजबूत करने के लिए जो भी एक्सरसाइज है वो वही है जिनमें आपकी हड्डियों पर वजन पड़ता है, मतलब आपको खड़े होना पड़ेगा अपने पैरों पे तभी आपकी हड्डियां मजबूत होंगी। अगर आप स्विमिंग कर रहे हैं या साइकिलिंग कर रहे हैं तो वो मजबूत नहीं होती, आपको जॉगिंग करना पड़ेगा, चलना पड़ेगा, टेनिस खेलना पड़ेगा। ये कुछ एक्सरसाइजेस है जिनका असर दिखाया गया है, चलना, ताई ची, जंपिंग, इन सब एक्सरसाइजेस से दिखाया गया कि आपके कूल्हे पे, आपकी एड़ी की हड्डी पे हड्डियां मजबूत होती है, डेंसिटी बढ़ती है। और कुछ एक बातें हम बताते हैं, हमें बहुत से लोग कहते हैं जी, कुछ लोग जो रिटायर भी होते हैं, टाइम ही नहीं है जी हमारे पास, वो सवेरे जी पोते को छोड़ने जाना होता है, रिटायर्ड है, पोते को छोड़ने जाना होता है, फिर भी सब्जी लानी होती है, दूध लाना होता है, फिर उसको स्कूल से लेना होता है। आप अगर अपनी गाड़ी को अपने घर से थोड़ी दूर खड़ा करके पैदल चले जाए, अगर आप लिफ्ट लेने के बजाय सीढ़ियां ले लें, अगर आप बच्चों के साथ थोड़ी देर खेले तो बच्चों का आपका दोनों का फायदा है। और जैसा कि डॉक्टर बलेरिया ने कहा कि वो शायद उस पर फोन पे और कंप्यूटर पे थोड़ा शायद कम खेले उसकी देर के लिए,
फिटनेस ब्रेक ले, अपने आप को स्ट्रेच करें, स्ट्रेचिंग बहुत जरूरी है, कुछ छोटी मोटी ऐसी एक्टिविटीज करें कि कुछ कोई चीज रिपेयर करनी है घर की, और अगर आप एक्सरसाइज टीवी भी देख रहे हैं तो आप एक्सरसाइज करें। एक बड़ी सिंपल सी एक्सरसाइज किसी ने एक बार अमेरिका में डिस्क्राइब की कि आप एक बिस्लरी की बॉटल जो है गाड़ी चलाते हो अपने पास रख लीजिए, और जब रेड लाइट आए तो आप दोनों जो है थाइस के बीच में बॉटल को रख के उसको थाइस से स्क्वीज कर लीजिए, उसके लिए ना आपको टाइम चाहिए ना कुछ, रेड लाइट पे तो आप खड़े हैं। इस तरह से जो है ये इस तरह से आप अपने जूते कंफर्टेबल रखें ताकि आपको चलने से कोई हेजिटेशन ना हो। कितनी एक्सरसाइज करनी चाहिए? कम से कम 3 से 5 बार, और हर बार जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आधा घंटा, तो आप ये मान के चले कि एक सेशन एक्सरसाइज का आधे घंटे का होता है, 3 से 5 बार आपको करना है जो उसमें एक्सरसाइज है। और अलग अलग तरह की एक्सरसाइज होती है, एरोबिक एक्सरसाइज होती है जिसमें आप ज्यादा सांस लेते हैं, ज्यादा ऑक्सीजन जाती है, आपका सर्कुलेशन ठीक होता है। स्ट्रेंथ ट्रेनिंग में आपकी मांसपेशियां मजबूत होती है, फ्लेक्सिबिलिटी में आपकी मांसपेशियों में लचीलापन लाते हैं, और इसी तरह से ये रेगुलरली करना बहुत आवश्यक है। कौन से समय में एक्सरसाइज करें? ऐसे इस टाइम में करें जो आपके शेड्यूल में फिट होता हो, तो उसके लिए खास टाइम की बात नहीं, लेकिन खाना खाते के बाद एकदम बात नहीं करें, और जैसी एक्टिविटी करें उसके हिसाब से। बहुत ज्यादा स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज करें तो थोड़ा मील से और हटा के करें, मील के साथ उसको करना ठीक नहीं है। खूब पानी पिए, और अगर आप बीमार है, फीवर है, कोई और प्रॉब्लम है तो बिल्कुल नहीं करें। तो वैसे तो हम कहते हैं किसी भी चीज में आप चलते हैं तो आपकी फिजिकल एक्टिविटी है, उसको आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, लेकिन मेन बात यह है कि आपके स्वास्थ्य के लिए आप जो एक्टिविटी करते हैं और जो आप खाते हैं उसके बीच में बैलेंस रहना चाहिए। एक बैंक बैलेंस है, अगर आप खाएंगे ज्यादा और खर्चेंगे कम तो आपका बैंक बैलेंस बढ़ता जाएगा, मोटापा बढ़ता जाएगा, और आपको मशीन पे वेट स्केल पे दिखाई देगा। अगर आप जो है खाना कम खाते हैं, एक्टिविटी ज्यादा करते हैं तो वजन कम होगा। तो यू हैव टू स्ट्राइक अ बैलेंस, लाइफ में हर जगह बैलेंस करना पड़ता है। दिन में 1440 मिनट होते हैं, आपको सिर्फ 30 मिनट अपने लिए निकालना है, तो अगर इसमें कैलकुलेट करें तो मुझे लगता है कि 24 घंटे में 30 मिनट निकालना आपके लिए इतना ज्यादा मुश्किल नहीं है। लेकिन बहाने तरह तरह के होते हैं, क्यों नहीं करते हैं, जो वो टाइम ही नहीं है, वो जो बोर हो जाते थे उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। वो तो इसीलिए जिम में ज्यादातर टीवी के सामने स्क्रीन लगाई जाती है ताकि आप उसमें गाने देखें, न्यूज देखें, बोर ना हो। कई लोग जिम जाना नहीं पसंद करते क्योंकि उसमें ऐसा लगता है कि बाकी लोगों को देख के घबराहट होगी, कितना काम कर रहे हैं, फैमिली के लिए बहुत टाइम लगता है, मैं थक जाता हूँ शाम तक, मुझे पता नहीं कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए, मुझे एक्सरसाइज करना अच्छा नहीं लगता। बहाने कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन फिजिकल फिटनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके साथ में रेगुलर न्यूट्रिशन इंपॉर्टेंट है, मस्कुलर फिटनेस इतनी इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर दीपक ने बताया अगर आपके मसल स्ट्रांग होंगे तो आपकी बोन्स भी उतनी ही स्ट्रांग होंगी, और उसकी वजह से जो है आपको जो जनरल फिटनेस, वेलबींग, नींद आना, फ्लेक्सिबिलिटी, अगर आपको मैं किसी आप में से किसी को भी अगर मैं कहूं कि आप फिजिकल ट्रेनर से देखें तो आप तो कम से कम 90% लोगों के जोड़ पूरी मूवमेंट नहीं करेंगे जितना कि हमें ऑर्थोपेडिक्स में उसकी मूवमेंट चाहिए। वो स्ट्रेच नहीं होते हैं, आपको पता भी नहीं लगता कि मेरे जोड़ स्टिफ हो रहे हैं। ज्यादातर आजकल तो वैसे ही सो के उठ के सुबह सबको स्टिफनेस होती है क्योंकि सभी को टेंशन होती है। दूसरा यह है कि आपकी बॉडी में फैट कितना और मसल कितना है, इसका भी कैलकुलेशन पॉसिबल है, लेकिन जितना फैट कम होगा मसल ज्यादा होगा, वो भी आपकी अच्छी सेहत की तरफ आपको लेके जाएगा। और एक्सरसाइज सिर्फ फिजिकल जरूरी नहीं है, जैसे बताया गया कि आपके सोचने के लिए, आपके समझने के लिए, आपके कंसंट्रेट करने के लिए, अगर आप ये योगा पिलाते हैं, टाई ची करते हैं, तो इन चीजों से आपको स्ट्रेस कम होता है, डिप्रेशन कम होता है, जैसे डॉक्टर दीपक ने बताया, आप एनर्जेटिक फील करते हैं, नींद अच्छी आती है, फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी होती है। कितनी देर करें? बच्चों के लिए 1 घंटा बहुत है, स्कूल में खेले, इधर खेले, उधर खेले, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बुजुर्गों की प्रॉब्लम ज्यादा है, अगर आपको स्विमिंग नहीं आती है आप स्विमिंग पूल में चल सकते हैं, शैलो साइड पे आपके लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, वॉक कर सकते हैं, और कम से कम 2 सेशन हफ्ते के जरूर करें, और जैसे मैंने कहा कि वैसे 3 से 5 सेशन होने चाहिए। एक और जल्दी से बताना चाहूंगा कि गर्भावस्था में भी एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, जो उसके लिए इसके जो शारीरिक इफेक्ट होते हैं, जो उसके मानसिक इफेक्ट होते हैं, उसका बच्चे पे अच्छा असर होता है, प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस इतना अनप्लेजेंट नहीं रहता है। और प्रेगनेंसी में खास करके ध्यान रखना चाहिए कि बहुत ज्यादा एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एरोबिक टाइप की एक्सरसाइज चाहिए होती है जिसमें ज्यादा ऑक्सीजन बच्चे को और मदर को पहुंचे, और ऐसी कोई एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए जो बहुत स्ट्रेनुअस हो या जिसमें गिर जाए, गिरने का खतरा हो। और अगर आप डिलीवरी के बाद अगर ऐसी एक्सरसाइजेस करते हैं तो उसमें यूरिन का कंट्रोल भी बेटर होता है, और हर तरह से एक्सरसाइज आपको बेनिफिट करती है। एक और कहावत है कि हम वही होते हैं जो हम बार बार करते हैं। अगर आपको फिट होना है तो फिटनेस वाली चीजें आपको बार बार करनी पड़ेंगी, चाहे आप उसको पर्सनल फिटनेस गोल लिख के करें, चेकलिस्ट बना के करें, लेकिन आपको यह करना ही होगा। एक छोटी सी बात इसलिए कि क्या एक्सरसाइज पूरी तरह से सेफ है,
ऐसा नहीं है, हर चीज में थोड़ा रिस्क होता है, एक्सरसाइज का रिस्क थोड़ा सा कम है लेकिन जीरो नहीं है। अगर अगर आप बीमार हैं, आपको फीवर है, या अगर आपको आर्थराइटिस है, आपको बहुत ज्यादा कुछ, आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस है, तो आपको बहुत ज्यादा नेक की एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए। और अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो आपको बहुत ज्यादा तेज चलने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इसी तरह आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आपके कपड़े प्रॉपर हैं, तो उसकी वजह से एक्सरसाइज खेल खतरनाक हो जाए कि आपके कपड़े कहीं फंसे, आप गिर जाए, आपका पैर स्लिप हो जाए। और कई बार यंग लेडीज में बहुत ज्यादा एक्सरसाइज करने से पीरियड इरेगुलर हो जाते हैं, खास करके अगर वो खाना बंद कर दे, और फीमेल स्लीप ट्रायड बोलते हैं, वो भी एक प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर है, आप हार्ट पेशेंट है, आपको शुगर है, आपका मोटापा है, या आपके घुटनों में आर्थराइटिस गठिया है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, तो थोड़ा संभल के रहे। और एक्सरसाइज करने के लिए पानी खूब पिए, वार्म अप पहले करें, फिर कूल डाउन करें, अच्छे कपड़े पहने जो स्मूथ, जो कंफर्टेबल हो, और अगर आपको कुछ भी डिस्कम्फर्ट होता है तो उसी टाइम बंद करें और अपने डॉक्टर की सलाह करें। एक बहुत जरूरी बात एक्सरसाइज की है, वो एक्सरसाइजेज जो बैलेंस अच्छा करती है और गिरने से बचाती है, उनका एक एज के बाद बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि ऐसे लोग जब गिरते हैं तो उम्र के साथ उनके कूल्हे की हड्डी टूटने का खतरा एकदम बढ़ता जाता है, और कूल्हे की हड्डी जो है वो टूटना जो है अपने आप में एक जान के लिए खतरा बन जाता है। तो ऐसी एक्सरसाइज बहुत जरूरी है, जैसे डॉक्टर लेबनर का चलने के लिए 6 मिनट की वॉक कराते हैं हम, पेशेंट का बैलेंस देखने के लिए कई बार ये देखते हैं कि आप एक टांग पे 30 सेकंड के लिए खड़े हो सकते हैं कि नहीं खड़े हो सकते, आपको कितनी देर लगती है उठ के 6 मीटर चल के वापिस आके कुर्सी में बैठने में, या अगर आप खड़े होते हैं और आंखें बंद करते तो आपको चक्कर तो नहीं आते। अगर ये सब होता है तो आपको गिरने का बहुत ज्यादा खतरा है, और आपको इस तरह की एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए जिसमें गिरने का खतरा हो। एक्चुअली हम अभी एक फैसिलिटी शुरू कर रहे हैं, उसके लिए इक्विपमेंट ले रहे हैं, और उसको उसका नाम हमने साथी रखा है। साथी हिंदी में है लेकिन इंग्लिश में देखें तो SATHI, सेव द हिप। उसमें ऐसी एक्सरसाइजेस हम पेशेंट्स को कराना चाह रहे हैं, हमने सेटअप कर लिया है, जो जो पेशेंट गिरने के खतरे में है, जो गिर सकते हैं और गिर के उनकी हड्डी टूट सकती है, उनको साथी मूवमेंट में हम ऐसी एक्सरसाइजेस कराएंगे ताकि उनके गिरने का खतरा कम हो जाए, क्योंकि कई बार वृद्धावस्था में आप एकदम कांच की तरह हो जाते हैं, गिरे तो हड्डी टूट जाती है। कई बहुत से स्पेशलाइज प्रोग्राम है, उनमें से एक लाइफ स्टाइल इंटीग्रेटेड फंक्शनल एक्सरसाइज, बहुत तरह के अलग अलग तरह के लोगों ने प्रोग्राम बनाए हुए हैं जिनका बेसिक पर्पज ये है कि आपकी सेहत के हिसाब से आपको प्रॉपर एक्सरसाइज दी जाए जो आपके लिए सूटेबल हो और आपके टाइम शेड्यूल में फिट होती हो। बहुत से नाम है एग्जांपल के लिए मैंने ऐसे कहा, पर बेस्ट एक्सरसाइज हर एक के लिए अलग भी हो सकती है, और ये वो चार्ट है जो हमने उस किताब में दिया है कि किस तरह की आपकी, अगर आपके डॉक्टर बोलते हैं कि आपकी हड्डियां कमजोर है तो किस तरह की एक्सरसाइजेज आप कर सकते हैं, किस तरह की नहीं कर सकते। और आप ये देखेंगे कि जो जो ये एक्सरसाइजेस हैं, पिलाते, योगा जिसकी की बात चल रही थी, और बैलेंस एक्सरसाइजेस, ये सभी व्यक्ति कर सकते हैं चाहे आपकी हड्डियां जितनी मर्जी कमजोर हो। तो आपको अपनी शेप से चाहे जितना मर्जी भी प्यार हो, अब आपको अपनी शेप से थोड़ा सा डाइवोर्स या तलाक लेना चाहिए। आपकी इच्छा है, आप इन्हें फॉलो करें या इन्हें फॉलो करें, लेकिन एक्सरसाइज तो आपको करनी ही पड़ेगी। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर राजेश मल्होत्रा सर। एक नया अभियान शुरू कर रहे हैं जिसमें जो हमारी प्रोप्रियोसेप्टिव सेंस होती है, पोजीशन सेंस, उस पे बेस्ड वो सीनियर, सुपर सीनियर सिटीजन्स जो 80, 85, 90 साल में फ्रैक्चर होते हैं, उनका कैसे क्वालिटी ऑफ लाइफ और क्वालिटी ऑफ बोन हेल्थ इम्प्रूव किया जाए। थैंक यू। इट इज़ माई प्लेजेंट ड्यूटी टू इन्वाइट आवर नेक्स्ट स्पीकर प्रोफेसर संजय वधवा, हु इज अ वेरी सोशली interactive person and he has given lot of talks on these type of subjects. और इनका department भी जो है वो basically recovery from illness and injury से deal करता है, physical medicine and rehabilitation. Sir, please, मैं आपका ज़्यादा time नहीं लूँगी। Thank you very much, madam. सबको नमस्कार। ये बहुत important कार्यक्रम आज रखा गया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो जानकारी आपको आज मिलेगी और अगर आप उसका 50% भी जीवन में सदुपयोग करेंगे तो आपको बहुत लाभ होगा। तो हम आज जानकारी शेयर कर रहे हैं और कुछ जानकारी जो आपको ऑलरेडी मिल चुकी है उसमें थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए मेरा कुछ काम डॉक्टर राजेश मल्होत्रा ने सरल कर दिया, उनसे पहले डॉक्टर दीपक ने जो फाउंडेशन रखी और डायरेक्टर महोदय ने जो इंट्रोडक्शन दिया, इनसे मेरा काम कुछ आसान हो गया है। तो मैं आरंभ में एक चीज कहना चाहूंगा कि आप सब लोग सुखी रहना चाहते हैं,
शायद ही कोई व्यक्ति ऐसा हो जो दुखी रहना चाहता हो। और भारतीय संस्कृति में ये कहा गया है कि पहला सुख निरोगी काया। बहुत प्रकार के सुख वर्णित हैं भारतीय संस्कृति में, लेकिन सर्वप्रथम सबसे ऊंचा स्थान, सबसे पहला सुख निरोगी काया। और अपनी काया को निरोगी रखने के लिए व्यायाम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, सबसे प्रमुख रोल व्यायाम का है, और आज हम उसी के बारे में चर्चा कर रहे हैं। व्यायाम इतना इंपॉर्टेंट है और इतना जरूरी है, चाहे वो पुरुष हो चाहे महिला हो, बालक हो बालिका हो, युवा हो या वृद्ध हो, निरोगी हो ताकि वो रोग मुक्त रहे हमेशा, या उसको कोई रोग हो जाए, जैसे डायरेक्टर साहब ने कहा रेस्पिरेटरी इलनेस हो गई, या आगे स्पेशलिस्ट बताएंगे कि अगर कोई कार्डियक डिजीज हो गया है, उन रोगियों को भी व्यायाम से बहुत लाभ हो सकता है। और अगर किसी को कोई विकलांगता हो गई है उनके लिए भी व्यायाम बहुत जरूरी है, चाहे वो पोलियोग्रस्त व्यक्ति हो, चाहे स्ट्रोक हो जाए, चाहे आर्थराइटिस हो जाए। व्यायाम स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है ये हम सब जानते हैं, और व्यायाम के जरिए आप कई तरह की स्वास्थ्य समस्याओं का समाधान भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं इसके बारे में हम और कोशिश करते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले बहुत सारे सवाल आते हैं दिमाग में व्यायाम के बारे में, क्यों करें व्यायाम? इसमें से काफी अच्छे ढंग से डॉक्टर दीपक ने, डॉक्टर राजेश मल्होत्रा ने इसका उत्तर दिया है। क्या करें क्या ना करें, कुछ हद तक इसका जवाब मिल चुका है, कुछ आगे और आपको मिलेगा। कब करें कब ना करें, कहां करें? आजकल सबसे समस्या यह है कि जिम हर कोई जा नहीं सकता, बच्चों के लिए खेलने के मैदान बहुत श्रिंक हो गए हैं या बचे नहीं हैं, स्कूल में करिकुलम का लोड इतना है कि फिजिकल एक्टिविटी पीरियड खत्म हो गया। कौन करे व्यायाम और कौन ना करे? हर व्यक्ति के लिए हर अवस्था में व्यायाम संभव नहीं होता, और कई बार वो सुरक्षित भी नहीं होता। तो जिन लोगों को कोई रोग है वो अपने चिकित्सक से अवश्य पहले परामर्श करें, उसके बाद वो व्यायाम में भागीदार बने। और कैसे करें ये बहुत जरूरी है। आजकल इतना इंफॉर्मेशन ओवरलोड हो गया है, आप इंटरनेट ऑन करिए, गूगल करिए, आपको इतनी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि आप उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको समझ नहीं आएगा कि मेरे लिए क्या उचित है। और ऐसी स्थिति में इस तरीके के कार्यक्रम जो ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस द्वारा नियमित रूप से किए जाते हैं, मेरे ख्याल से आपको लाभ मिल सकता है। बहुत आम स्टेटमेंट है, मेरी जिम जाने की दिल से चाहत है, मैं चाहता हूं, मेरी इच्छा है, जब मैं किसी स्मार्ट हैंडसम व्यक्ति को देखता हूं, लेकिन क्या करूं समय ही नहीं मिलता। कुछ हद तक डॉक्टर राजेश ने यह बात कही है, और 10 प्रचलित बहाने व्यायाम न करने के एक पब्लिश रिपोर्ट है, क्योंकि ये यूनिवर्सल बात है, आलसी लोग हर मुल्क में हैं और हर एज ग्रुप में हैं, जानते हैं कि हमें लाभ होगा लेकिन फिर भी नहीं कर पाते। तो 10 प्रचलित बहाने व्यायाम ना करने के हैं। मुझे बहुत दर्द है, मेरे पास समय नहीं है, मुझे मालूम नहीं कहां से शुरू करूं, बहुत खर्चा होगा, मुझे पतला नहीं होना, लोग सोचते हैं सिर्फ पतला जिसको होना हो उसको एक्सरसाइज करने की जरूरत है, मुझे कोई फायदा नजर नहीं आ रहा। कुछ दिन एक्सरसाइज करते हैं लोग जब उनको कोई मोटिवेट करता है, लेकिन 2-3 हफ्ते में जब कोई लाभ नहीं होता तो वो छोड़ देते हैं, या मसल्स में थोड़ा सा पेन होता है शुरू में, अगर आप रेगुलरली एक्सटेंड नहीं है फिजिकल एक्टिविटी को तो उस दर्द की वजह से वो छोड़ देते हैं। मेरे लिए अधिक समय तक प्रेरित रहना यानी मोटिवेटेड रहना बड़ा मुश्किल है, थोड़े टाइम में मुझे जोश आता है, मैं 15-20 दिन एक्सरसाइज करता हूं, फिर मेरा मोटिवेशन लेवल कम हो जाता है तो मैं छोड़ देता हूं। मैं बहुत थका हुआ हूं आज, मैं फिर कभी करूंगा, अच्छा कल से शुरू करूंगा, या 10 तारीख आ गई तो चलो पहली तारीख से अगले महीने से शुरू करूंगा, सितंबर अक्टूबर का महीना है तो अच्छा 1 जनवरी का मेरा ये प्रण रहेगा कि मैं नियमित रूप से व्यायाम करूंगा। हम टालते रहते हैं। घूमना दौड़ना आसन करना योग बहुत इंपॉर्टेंट प्रचलित प्रथा है भारत की, और ये दुनिया भर को देन है, हम अनफॉर्चुनेटली उसका लाभ जितना उठाना चाहिए नहीं उठाते। तो घूमना फिरना दौड़ना आसन करना विभिन्न प्रकार के खेल आदि कुछ सर्वाधिक प्रचलित व्यायाम के तरीके हैं, इनमें से जो आपके लिए संभव हो उचित हो आप करिए। व्यायाम केवल पसीना बहाने के लिए किया जाए ये जरूरी नहीं है, बल्कि नियमित व्यायाम का उद्देश्य ये होना चाहिए कि इससे अपने तन और मन दोनों को शांति मिले और बीमारी से बचे रहें।
कुछ लोग रोज व्यायाम नहीं कर सकते, अति व्यस्त हैं, हम जानते हैं, उनके बहुत एम्बिशंस हैं, उनके ऊपर बहुत ज्यादा वर्क प्रेशर है। केवल सप्ताहांत व्यायाम करने वालों को भी इस अपराध बोध से मुक्त हो जाना चाहिए। गिल्ट फीलिंग नहीं होनी चाहिए कि मैं तो सिर्फ सैटरडे संडे टाइम निकाल सकता हूं, बाकी दिन मेरे पास टाइम, क्योंकि एक रिसर्च ने बताया है कि आप अगर रोज एक्सरसाइज नहीं करते तो भी जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं उसका लाभ होता है। सो समथिंग इज ऑलवेज बेटर देन नथिंग। अक्सर ऑफिस में काम करने वाले सुस्ती का शिकार रहते हैं, दिन भर काम करने के बाद घर आए थके हुए, कभी कुछ और आर्ग्यूमेंट हो गया, कभी किसी और काम से बाहर जाना पड़ गया, तो व्यायाम का रूटीन बिगड़ जाता है। आजकल हेल्दी वर्क प्लेस की कंसेप्ट आई है जिसमें जहां आप काम करते हैं उस जगह थोड़ा सा हेल्थ और फिटनेस का सामान अगर रख दिया जाए तो वो आपको एक्सरसाइज करने का मौका मिलता है, आपको हेल्थ बेनिफिट होता है, कंपनी की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और आप बीमार होकर छुट्टियां लेना कम कर देते हैं। मैंने चंडीगढ़ में जब 3 साल था वहां एक प्रोजेक्ट किया था WHO के फंड से और हमने पाया था कि हेल्दी वर्क प्लेस संभव है। उसमें सिर्फ शुरू में थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट की जरूरत होती है लेकिन उसके बेनिफिट बहुत सारे हैं। तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जब हम एक्सरसाइज करें तो हम स्मार्ट बने। स्मार्ट से क्या मतलब है, हर कोई स्मार्ट बनना चाहता है लेकिन यहां एक्सरसाइज के कंसेप्ट में स्मार्ट बनना, स्टार्ट लो एंड गो स्लो, ये बहुत जरूरी है। अगर आप 15-20 दिन से व्यायाम नहीं कर रहे हैं तो एकदम से दौड़ मत लगानी शुरू कर दीजिए, आधे घंटे की पौने घंटे की। मॉडिफाई एक्टिविटी एज नीडेड, एक्टिविटीज शुड बी बॉडी फ्रेंडली। बहुत ज्यादा एक्सर्शन करेंगे तो उसमें सॉफ्ट टिश्यू इंजरीज का रिस्क बढ़ जाएगा और भी कई तरह के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। रिकॉग्नाइज सेफ प्लेसेस एंड वेज टू बी एक्टिव, एक्टिव रहिए लेकिन सुरक्षित तरीके से एक्टिव रहिए। टॉक टू योर फिजिशियन और हेल्थ प्रोफेशनल। इस बारे में बहुत सारी दिशा निर्देश हैं, गाइडलाइंस हैं। उसमें ध्यान ये रखना है कि कौन सी गाइडलाइंस रिलायबल है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने फिजिकल एक्टिविटी की गाइडलाइंस जारी की हैं, अमेरिकन कॉलेज ऑफ स्पोर्ट्स मेडिसिन की गाइडलाइंस हैं, अमेरिकन स्ट्रोक एसोसिएशन, ऐसी बहुत सारी संस्थाएं हैं। लेकिन जैसे एक दवाई की मात्रा निर्धारित होती है, जैसे अगर आपको दर्द है, और मैं उदाहरण के तौर पर कहना चाहूं कि अगर आप ब्रूफेन की गोली 400 मिलीग्राम दिन में 3 बार 10 दिन के लिए प्रेस्क्राइब्ड है, इसी प्रकार एक्सरसाइज का हेल्थ बेनिफिट के लिए भी प्रिस्क्रिप्शन होता है, जिसको याद रखने के लिए है। एक्सरसाइज करते हैं फिट रहने के लिए, आजकल हमारी जेब में हमारे हाथ में फोन होता है, टीवी का रिमोट होता है, तो ये जो एक्सरसाइज का फॉर्मूला है, एक्सरसाइज आप क्यों करते हैं, फिट रहने के लिए, और उसको याद रखने के लिए भी बहुत आसान शब्द है फिट, FITT। F का मतलब फ्रीक्वेंसी, कितनी बार करनी है। I का मतलब इंटेंसिटी, किस स्तर की एक्सरसाइज करनी है। T टाइप, जैसे कुछ टाइप डॉक्टर मल्होत्रा ने बताए थे, एरोबिक एक्टिविटी होती है, एनएरोबिक होती है, कुछ एक्सरसाइजेज स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए हैं, कुछ स्ट्रेचिंग के लिए हैं, कुछ बैलेंस इंप्रूव करने के लिए हैं, कुछ स्टेमिना इंप्रूव करने के लिए हैं, और कुछ एक्सरसाइजेज रिलैक्स करने के लिए हैं, कुछ एक्सरसाइज कोऑर्डिनेशन इंप्रूव करने के लिए हैं, कुछ एक्सरसाइज बैलेंस बने, फॉल्स प्रिवेंट हों, तो इन सब चीजों के बारे में तय करते हैं बाय द टाइप ऑफ एक्सरसाइज और टाइम, कितनी देर के लिए एक्सरसाइज कर रहे हैं। और बहुत सारी रिकमेंडेशंस ये कहती हैं कि अगर आप 7 दिन 20 से 25 मिनट एक्सरसाइज करें, या 30 से 35 मिनट हफ्ते में 5 दिन एक्सरसाइज करें, या एक हफ्ते में लगभग 210 मिनट एक्सरसाइज करें, ये आपको लगातार हेल्थ बेनिफिट देता रहेगा। और बहुत सारी एक्सरसाइजेज सरल तरीके से की जा सकती हैं, कुछ एक्सरसाइज बैठे बैठे करिए, कुछ एक्सरसाइजेज लेट के भी कर सकते हैं आप, ताकि ज्वाइंट्स की मूवमेंट बनी रहे, मसल्स की एक्टिविटी जारी रहे, ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहे। कुछ एक्सरसाइजेस खड़े होकर कर सकते हैं, ये चित्रों में दिखाया गया है जस्ट टू इंडिकेट, अकेले एक्सरसाइज नहीं कर सकते, आपके पास साथी है तो बहुत अच्छी बात है। एक्सरसाइज करते समय जूते का ध्यान रखिए, एनवायरनमेंट का ध्यान रखिए, कौन सा टाइम आपके लिए उचित है। सुबह सुबह कई लोग सैर करने निकलते हैं लेकिन जिस तरह से पॉल्यूशन लेवल्स हाई होते हैं खासतौर से सर्दियों में, वो रिकमेंडेड नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि 10,000 कदम रोज चलने चाहिए और कई लोग इसी वजह से मूड ऑफ हो जाता है कि हम तो नहीं चल सकते 10,000 कदम एक दिन में। कोई बात नहीं, 5,000 चलिए, जब आपको अच्छा लगने लगेगा 7,000 पे आ जाएगा, आपका अपना मन करेगा
कि मुझे अच्छा लग रहा है 5,000 कदम चल के, 7,000। आजकल मोबाइल में फ्री डाउनलोड कर सकते हैं आप एप्स जो आपके कदम काउंट कर सकते हैं, तो आपको इतनी सारी सुविधा है जिसका आप लाभ उठा सकते हैं। कुछ एक्सरसाइजेस विदाउट एनी इक्विपमेंट की जा सकती हैं आसानी से, कुछ एक्सरसाइजेस के लिए इक्विपमेंट्स की जरूरत पड़ती है थोड़ा सा शरीर को और ज़्यादा हायर लेवल तक चैलेंज करने के लिए। एक्सरसाइजेस ग्रुप्स में भी बहुत फायदेमंद होती हैं, कुछ लोग क्लासेस ज्वाइन करते हैं उससे बेनिफिट होता है, लेकिन व्यायाम उतनी मात्रा में किया जाना चाहिए कि शरीर में थोड़ी थकावट तो मालूम हो लेकिन आप थककर चूर ना हो जाएं। सभी को रोजाना कम से कम 25 से 30 मिनट तक जरूर सैर करनी चाहिए, वॉकिंग करनी चाहिए, किसी पार्क में जाके व्यायाम करें, यदि वो संभव ना हो तो घर की छत पर या बरामदे में या बालकनी में जहां शुद्ध वायु का आवागमन होता हो। यदि यह भी संभव नहीं है और मौसम बहुत खराब है तो कम से कम घर के किसी बड़े कमरे में आप व्यायाम कर सकते हैं। सबसे जरूरी है आप में इच्छा होनी चाहिए व्यायाम करने की, बहाना नहीं होना चाहिए। ज्यादातर व्यायाम धरती पर खड़े होकर किए जाते हैं लेकिन कुछ प्रकार की एक्सरसाइजेस पानी में भी की जा सकती हैं। जब हम कमर तक पानी में डूबे होते हैं तो हमारे शरीर का 50% वेट कम हो जाता है हमारे टांगों के जोड़ों पर, और अगर हम गर्दन तक डूबे हुए हैं तो 75% लोड कम हो जाता है। तो जिनके जोड़ों में दर्द होता है टांगों के जोड़ों में, उनके लिए ये एक्सक्यूज नहीं है कि हम तो वॉक नहीं कर सकते, हम तो सैर नहीं कर सकते। उनको अगर सुविधा हो तो पानी में एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो एक्सरसाइज के टाइम पे मैंने कहा था स्मार्ट बनिए। अब मैं अपने प्रेजेंटेशन के अंत की तरफ आ रहा हूँ, स्टूपिड मत बनिए। यहाँ मेरा स्टूपिड से मतलब है अगर आप बहुत ज्यादा एक्सरसाइज कर रहे हैं या गलत एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपको स्वेलिंग हो सकती है, टेंडरनेस हो सकता है। स्वेलिंग का मतलब सूजन, टेंडरनेस यानी छूने पर दर्द, अनपेक्षित थकान हो सकती है एक्सरसाइज के बाद, या दर्द हो सकता है, या कमजोरी में वृद्धि हो सकती है, या जोड़ों के लचीलेपन में कमी हो सकती है। तो ये शॉर्ट फॉर्म में है स्टूपिड, इनका ध्यान रखिए। और बेनिफिट्स रेगुलर एक्सरसाइजेस के अभी पहले बताए जा चुके हैं, एक्सरसाइज इज अ वंडरफुल मेडिसिन, लेकिन दुर्भाग्य से इसका बहुत कम उपयोग होता है। बहुत सारी कंडीशंस हैं जिनमें एक्सरसाइजेस की जा सकती हैं, अगर रोग हो भी जाए तो वो आर्थराइटिस से लेके ब्लड प्रेशर, कैंसर, कोरोनरी डिजीज, डायबिटीज, सब तरह के। एक चीज ध्यान रखिए, एक्सरसाइज में विविधता होनी चाहिए, संतुलन होना चाहिए, डूज एंड डोंट्स का ध्यान रखिए कि क्या करना है क्या नहीं करना है। और अंत में मैं अपनी प्रेजेंटेशन को इस बात से कंक्लूड करूंगा कि आप कोशिश करिए, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। ये बच्चन साहब की बड़ी फेमस कविता है और राष्ट्र कवि मैथिली शरण गुप्त ने कहा था, नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो। और मैं पूरे आदर और सम्मान के साथ इनकी पंक्तियों को थोड़ा सा मॉडिफाई करके कहना चाहता हूं, नर हो या नारी हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो व्यायाम करो। थैंक यू सो मच। और आप लोग इतनी देर से बैठे हैं तो मेरा निवेदन है आप कृपया 5 सेकंड के लिए अपनी कुर्सी से खड़े हो जाएं। थैंक यू। एक्सेलेंट। थैंक यू डॉक्टर वर्मा, आपने तो स्टैंडिंग ओवेशन ही करा दिया। नाउ इट इज माय प्राउड प्रिविलेज टू कॉल अपॉन आवर यंग डायनामिक मिशनरी एंड विजनरी फ्रॉम द पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजी डिवीजन, डॉक्टर शेफाली गुलाटी, जिनका धर्म और ध्येय है कि जो हमारे बच्चे हैं उनका न्यूरोमोटर डेवलपमेंट अच्छे से हो, उसमें कैसे सुधार हो, एंड शी हैज रियली डन एक्सेलेंट वर्क इन दिस। रिस्पेक्टेड डायरेक्टर सर एंड टीचर्स एंड कोलीग्स ऑन द डायस, कोलीग्स हियर, लेडीज एंड जेंटलमैन, अभी तक हम लोग बात कर रहे थे अपने एक्सरसाइज के लिए, अब देयर इज स्लाइट थिंग कि एक्सरसाइज हमें सब कुछ बता रहे हैं कि यू हैव टू बी फिट, बहुत ओबेसिटी नहीं होगी, मोटापा नहीं बढ़ेगा, बहुत मेटाबॉलिक सिंड्रोम्स नहीं होंगे, पर वॉट इज द कनेक्शन टू द ब्रेन सब लोग कहते हैं, पर उसका एविडेंस क्या है वो मैं आपके साथ आपके सामने शेयर करना चाहती हूँ। ये शुरू में एक कोई स्टडी करी थी 1999 में, जिसमें उन्होंने किया कि चूहे लिए उनको 3 माइल रात को दौड़ाते थे रनिंग व्हील पे, और एक ग्रुप को लिया जिसमें नहीं दौड़ाते थे। फिर उन्होंने देखा कि जिन लोगों को जो बिल्कुल सेडेंटरी थे, जो नहीं मूव कर रहे थे, उनको ऑटोप्सी किया और दूसरे को किया, तो देखा जो हिप्पोकैम्पस एक दिमाग का भाग होता है जो हमारे लर्निंग और मेमोरी से साथ ताल्लुक रखता है, उसका वॉल्यूम ट्वाइस था
जो जो माइस हैं जो एक्सरसाइज कर रहे थे, तो व्यायाम करने से उन्होंने देखा कि वॉल्यूम ऑफ दैट एरिया ऑफ द ब्रेन जहाँ पे लर्निंग और मेमोरी है, तो वो साइज बड़ा था। वेदर दैट कैन ट्रांसलेट टू बेटर लर्निंग, हमारे बच्चे जो सीख रहे हैं। तो ये जो माइस थी उनको देखा कि जब ये जो एक्टिव वाली माइस थी उनको कोई टास्क देते थे, एक मेज देते थे, उसमें से निकल के ठीक वो जल्दी जल्दी चली जाती थी, उनका मूड अच्छा होता था एंड देवर लर्निंग बेटर। तो उसके बाद से एक्चुअली क्या है, एविडेंस चाहिए, हमें एविडेंस चाहिए तभी हम उस पर पालन करेंगे। तो उसमें देखा गया है जब एक्सरसाइज करते हैं तो कुछ ब्रेन ड्राइव न्यूरोट्रॉपिक फैक्टर्स होते हैं जो ब्रेन को डेवलप करते हैं, वो इंक्रीज होते हैं। न्यूरॉन्स जो है जो जो हमारे न्यूरॉन्स दिमाग में होते हैं उनके वो बढ़ते हैं, और हमें जब भी कभी ब्रेन की जो प्लास्टिसिटी होती है, जो रिकवरी होती है, वो बढ़ती है, जेनेटिक एक्सप्रेशन बढ़ता है, और एडल्ट्स में जो ओल्डर पीपल में जो ब्रेन टिश्यू लॉस होता है वो भी कम होता है। सो बेसिकली व्यायाम इज एक्चुअली एविडेंस है कि इट इज गोइंग टू इम्प्रूव इन द ब्रेन फंक्शन। तो एरोबिक साइज जो एक्सरसाइजेस जो बच्चों में कराई जाती है, आपको बता दिया एरोबिक एक्सरसाइज क्या है, उसमें वो बच्चों का जो फोकस होता है वो बढ़ता है, काम की तरफ इंपल्सिव बिहेवियर कम होता है, और अटेंशन डेफिसिट जो हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर जो बड़ा हम देखे जा रहे बच्चे बैठते नहीं एक जगह स्थिर से, उनका इंप्रूवमेंट होता है। तो ये बच्चे जो एक्सरसाइज करते हैं उनकी जो टास्क जो करते हैं वो इम्प्रूव होते हैं। उन्होंने देखा कि जो बच्चे हैं, अनुसंधान किया, जो पूर्ली अटेंटिव बच्चे हैं उनको 20 मिनट ट्रेडमिल में दौड़ा दिया, उसके बाद उनको सवाल दे दिए, तो उसके बाद जो उनका सवाल दिया उसका अटेंशन स्पैन और सवाल का रिस्पॉन्स वॉज बेटर, तो देर इज एविडेंस ऑन दैट। फिर उन्होंने एक स्कूल में क्या किया, बच्चों को पूरा दिन बिठाए रखा एक बच्चों के ग्रुप को, एक बच्चे का ग्रुप को 90 मिनट का क्लासरूम की टीचिंग के बाद 20 मिनट का ब्रेक दिया जिसमें एक्सरसाइज कराए, और दूसरे वाले ग्रुप में 20 मिनट पहले और 20 मिनट बाद में 90 मिनट के एक्सरसाइज के बाद देखा। तो देखा जो सेकेंड वाला ग्रुप था जिन्होंने व्यायाम किया कुछ एक्सरसाइज किया वो बिफोर एंड आफ्टर द टास्क उनका एक्शन द इंटरेक्शन बेटर अटेंशन स्पैन था, तो उनकी अटेंशन टू एनीथिंग जो लर्निंग है उसमें इम्प्रूवमेंट था। इसके लिए तो हमने देखा कि काफ़ी स्टडी बता दिया कि जो इनका अटेंशन है और जो आपको असाइनमेंट्स देते हैं उसकी फंक्शनिंग वो सब इम्प्रूव हो रही है। और एक और स्टडी में देखा कि एक ब्रेन का पार्ट है एक्सरसाइज 13 हफ्ते करीब, उसके बाद एक एरिया होता है प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स, उसमें देखा कि उसके अंदर बेटर एक्टिविटी आ रही है, ताकि जो एग्जीक्यूटिव फंक्शन और एनालिटिकल स्किल्स हैं कोई भी सवाल का जवाब देने के लिए वो इम्प्रूव हो रहे हैं। तो वी हैव एविडेंस ऑल्सो टू से कि इम्प्रूव हो रहे हैं। इन एडिशन वो मेमोरी वाला मैंने आपको बताया था हिप्पोकैम्पस जो माइस वाला था, तो बच्चों में भी दिखाया गया कि वॉल्यूम ऑफ दैट एरिया इज इंक्रीजिंग। ये जो बच्चों को सब रट्टे मारते हैं ना कि कौन सी जगह है मैप में क्या है, सबको बिठा दिया रट्टा मार दिया, लेकिन उसके अगले दिन पूछा आपको कि भैया क्या आपको याद है, रिटेंशन थिंग, रिटेंशन वॉज बेटर फाउंड इन जिन्होंने एक्सरसाइज कर रहे थे रेगुलरली। सो बेसिकली इट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि अगर 60 मिनट्स का रफली एक्सरसाइज जब कर रहे हैं तो वेरियस स्टडीज इन द फॉर्म ऑफ जो अच्छे अच्छे रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल्स वगैरह भी बता रहे हैं कि इनका अटेंशन स्पैन बढ़ रहा है, इनका मेमोरी बढ़ रहा है, रिटेंशन बढ़ रहा है और लर्निंग एबिलिटी बढ़ रही है। सो इसलिए इट्स इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि इन बच्चों को जो इनके जो मैथ्स का सवाल है और रीडिंग और स्पेलिंग सब चीज़ों में इंप्रूवमेंट एविडेंस बेस दिखाया गया है, ये हमारा भ्रम नहीं है, ये एक्चुअली एविडेंस है। सो इसके अलावा बच्चों में स्ट्रेस नहीं होता जो आजकल सबकी होड़ है कि नंबर वन आना है, मतलब कैरियर के लिए स्ट्रेस वगैरह, दे विल एडजस्ट देमसेल्व्स, दे विल बी अच्छी तरह लर्न करेंगे। ऑब्वियसली सबको मालूम है कि हेल्दी वेट एंड हेल्दी बॉडी होगा, बाकी बता चुके हैं सर, बता चुके हैं ऑलरेडी हेल्दी बोन्स मसल एंड जॉइंट एंड वो सोप ज़्यादा सकते जैसे बताया, और बता चुके हैं आपको डायबिटीज हाइपरटेंशन बच्चों में भी सोचना है, अल्टीमेटली लेटर ऑन से ये नहीं है कि बड़ों में ही सोचना है, ये अगर शुरू से ही अच्छे स्वस्थ रहेंगे तो इनको ये सारी प्रॉब्लम्स भी कम होंगी एंड ऑब्वियसली नेक्स्ट एंग्जायटी एंड डिप्रेशन। समथिंग केम टू माई माइंड जब मेरे को मैम ने बोला था अबाउट माइंड एंड ब्रेन, आई थॉट कि प्रेगनेंसी में ऑब्वियसली डॉक्टर प्रोफेसर मल्होत्रा हैज टोल्ड यू कि प्रेगनेंसी का इंप्रूवमेंट फॉर द मदर बट फॉर द वेदर दे इफेक्ट द चाइल्ड। सो देयर वाज आरसीटीज व्हिच हैव डन कि उन्होंने बोला है कि 20 मिनट अगर एक्सरसाइज करें एरोबिक होनी चाहिए ज्यादा स्ट्रेनुअस नहीं 3 times a week। उसके बाद जब उन्होंने देखा उनके बच्चों को जो 5 साल की उम्र में थे उनकी कम्युनिकेशन इंटरेक्शन की स्किल्स और उनका दिमाग का जो कॉग्निशन है दे वर बेटर। सो मतलब जो उसको एक्सपीरियंसेस मदर के वूम में हो रहे हैं बच्चे को दैट इज हैविंग अ लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशन एज वेल। हाउ टू एक्सरसाइज, ऑब्वियसली अब जब स्कूल में एटलीस्ट प्लेग्राउंड्स होते हैं इन ऑल द स्कूल्स, ऑल दो जो हमारे पार्क्स वगैरह हैं वो कम हो गए हैं, बास्केटबॉल बाईसाइकिलिंग स्केटिंग फुटबॉल स्विमिंग टेनिस वॉकिंग जॉगिंग रनिंग जो भी कुछ बच्चे को पसंद है, समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट इज टू रिकमेंडेशन। हम लोग तो अभी देखते हैं कि हम लोग जब मोस्टली वर्किंग है न्यूक्लियर फैमिलीज है, पहले तो होता था ग्रैंड पेरेंट्स वगैरह होते हैं तो यू नो सुपरविजन रहता है, अभी या तो कोई मेड के साथ है या कुछ है,
तो ये लोग बच्चे सारा टाइम टीवी सोशल मीडिया वीडियो गेम्स में लगे रहते हैं. सो मीडिया शुड नॉट टेक प्लेस ऑफ गेटिंग इनफ स्लीप एंड बीइंग एक्टिव, वेरी इंपॉर्टेंट. तो अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स कहता है कि 2 से 5 साल की उम्र के बच्चों का स्क्रीन टाइम है, एक्सपोजर ऑफ स्क्रीन टाइम टीवी सोशल मीडिया वीडियो गेम शुड बी लेस देन 1 आवर अ डे. एंड 18 महीने से पहले वाले बच्चों का तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा, बस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना है, टीवी कंप्यूटर्स वीडियो गेम्स वगैरह को बेडरूम से बाहर रखना है. एंड दे शुड बी ऑलवेज टर्न ऑफ इन मील टाइम्स. ये तो हमारे को आदत है, हम खाना खाते हैं टीवी देखते रहते हैं. एंड जो बच्चे हैं उनको 60 मिनट्स ऑफ एक्टिविटी करनी है, मॉडरेट टू फिजिकल एक्टिविटी, फिजिकल विग्रस एक्टिविटी जैसे प्रोफेसर मल्होत्रा ने बोला था. एंड इसमें एक इम्पॉर्टेंट आपको ये देखना है कि जो टॉडलर है उसके अंदर 1.5 घंटा बोलते हैं कि मिनिमम एक्टिविटी होना चाहिए, जिसमें 60 मिनट 1 घंटा पूरा दिन में ऐसे ही घूमता फिरता रहे कोई बात नहीं, पर 30 मिनट का प्लान उसका फिजिकल एक्टिविटी पेरेंट्स को करना है. जो बच्चा प्री स्कूल वाला है, बच्चा स्कूल जाने से पहले 2 घंटे के करीब 60 मिनट्स ऑफ अनप्लान एंड 60 मिनट्स ऑफ प्लान. प्लान होता है कि आपको बताना है कि ये करना है, और 60 मिनट्स इज ओके जब वो अपने आप उछल कूद कर रहा है. पर स्कूल एज एंड बियॉन्ड इट हैज टू बी 60 मिनट्स और मोर. इट डजेंट मीन कि 1 60 मिनट्स लगा दिए, 15 मिनट 20 मिनट 30 मिनट के स्लॉट हो सकते हैं दिन में, डिपेंडिंग ऑन द चाइल्ड शेड्यूल. एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन, इट्स हार्ट इज नॉट ओनली रिलेटेड टू एडल्ट्स, इट हैज टू बी थॉट फ्रॉम द लाइफ स्टाइल, हैज टू बी फ्रॉम द चिल्ड्रन. दे हैव टू अगेन दैट 60 मिनट थिंग हैज बीन रीएम्फेसाइज्ड. हाउ कैन आई प्रमोट द फिजिकल एक्टिविटी इन माई चाइल्ड, रिड्यूस द सेडेंटरी टाइम, तो टीवी देखने का, कंप्यूटर वीडियो गेम्स, टॉकिंग ऑन द फोन, वेरी इंपॉर्टेंट. आजकल ये व्हाट्सएप इज अ बिग वायरस, इट्स अ नेसेसिटी यस बट इट हैज प्रॉब्लम्स. एंड एक्टिविटीज शुड बी फन फील्ड फॉर चिल्ड्रन एंड एडोलेसेंट्स, एंड वी हैव टू बी रोल मॉडल्स. अगर हम लोग ही अपने टीवी और सब में रहेंगे, वी हैव टू बी आइडल्स इन फ्रंट ऑफ देम. वी हैव टू प्रोवाइड द चाइल्ड विद अपॉर्चुनिटीज. ये नहीं कि तुम पार्क में चले जाओ, यू टेक योर चाइल्ड आउट, यू हैव टू ऑल्सो एक्सरसाइज. एंड इट दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. एंड इसलिए हमें ना ही शारीरिक इंपॉर्टेंस के अलावा, शारीरिक बेनिफिट्स के अलावा, इसका जो मानसिक और बिहेवियर और ब्रेन के अंदर जो डेवलपमेंट का बेनिफिट, जो हमारा एविडेंस है, आई थिंक उससे हमारे को आज अपने हमारे दृढ़ संकल्प कर सकते हैं कि हम खुद भी एक्टिव रहें अपने लिए भी, पर अपने बच्चों के लिए भी. और अगर हम एडल्ट्स हैं, हमारा भी जब एडल्ट्स में जो ब्रेन का सेल का लॉस होगा वो कम होगा. सो इवन इट्स नॉट ओनली द ब्रेन, इज फॉर द चिल्ड्रन, फॉर अस ऑल्सो. सो आई थिंक हम लोग एक प्रण लेना चाहिए कि वी शुड ट्राई एंड इम्प्रूव अपना एक्सरसाइज वाला. इट इज गोइंग टू बी अ मैजिक पॉली पिल एज ऑन कैन से. थैंक यू सो मच. थैंक यू डॉक्टर शेफाली. अब हमने दिमाग की बात कर ली है तो दिल की भी बात होनी चाहिए. सो आई विल कॉल अपॉन डॉक्टर संदीप सेठ टू टेल अस अबाउट एक्सरसाइज एंड हार्ट डिजीज, प्राइमरी प्रिवेंशन की हार्ट डिजीज होगी ना, और सेकेंडरी प्रिवेंशन की अगर हो गया या ऑपरेशन हो गया तब कैसे संभालना है. समय तो बहुत नहीं है, तो हार्ट अटैक से बचने के लिए क्या करना है वो तो आप समझ गए. एक्सरसाइज करनी है, किसी भी तरह से करनी है. कितनी करनी है? करीब 20-30 मिनट रोज आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए. चलिए फिरिए, घूमिए फिरिए, भागिए, चलिए दौड़िए, कुछ भी करिए. आपको बैठना नहीं है, खड़े होना है, चलना है. अंग्रेजी में कहते हैं सिटिंग इज द नेक्स्ट स्मोकिंग, बैठना स्मोकिंग की तरह. आप स्मोक करें या पूरे टाइम बैठे रहें, बात बराबर है. तो चलते फिरते रहिए, खड़े होते रहिए, हार्ट अटैक से कम हो जाएंगे. चलते फिरते रहेंगे, एक्सरसाइज करेंगे तो हार्ट अटैक हो भी जाएगा तो छोटा हार्ट अटैक होगा. तो एक्सरसाइज करते रहिए. हार्ट अटैक हो जाए उसके बाद क्या कर सकते हैं? उसके बाद भी जब थोड़ा रिकवर कर जाएंगे उसके बाद भी एक्सरसाइज करेंगे, कुछ ना कुछ बेनिफिट होंगे. हमने कई पेशेंट्स में कई तरह के एक्सरसाइज प्रोग्राम्स करे, उसके बारे में बस आपको 1 मिनट में बता देता हूँ. सबसे पहले हमने देखा कि जो रिहैब प्रोग्राम्स होते हैं, जो बाहर के रिहैब प्रोग्राम होते हैं, उसमें बहुत इक्विपमेंट यूज़ करा जाता है. तो फिर हमने अपने प्रोग्राम्स कुछ डेवलप करे जिसमें कोई इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है, बड़े सिंपल प्रोग्राम्स हैं. ये उसमें से एक प्रोग्राम है. उसमें शुरू में करीब 5-10 मिनट की सिंपल वार्म अप एक्सरसाइजेस होते हैं. उसमें आप वार्म अप करते हो, सिंपल हाथ पैर के मूवमेंट्स होते हैं. ये सब प्रोग्राम आपको मिल सकते हैं हमारे यहाँ से. हाथ पैर के मूवमेंट्स करो, वार्म अप करो, डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस करें. उसके बाद थोड़ी एक्सरसाइज बढ़ जाती हैं. फिर आपको 10-15 मिनट पहले स्लो वॉकिंग करनी है, फिर तेज़ वॉकिंग करनी है, उसके बाद फिर स्लो डाउन करना है. इस तरह से 30 मिनट में आप एक्सरसाइज करते हो. इसके पैम्फलेट्स होती हैं. इससे हमने देखा है कि आपकी ओवरऑल टाइम में टोनिंग इम्प्रूव हो जाती है, एक्सरसाइज से क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव हो जाती है. इसी को फिर हम धीरे धीरे और हमने डेवलप करा. हमने इसी के एक्सरसाइज एंड वार्म अप प्रोग्राम्स और ब्रीदिंग प्रोग्राम्स को हमने योगा में कन्वर्ट कर दिया.
और इसमें जो हमारी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस और आसन होते हैं उसमें योगा आसन में कन्वर्ट कर दिया। इसके भी हमारे पास अच्छे पैम्फलेट्स हैं और ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं, हमारा पूरा योगा सेंटर बना हुआ है, उसमें आप जा सकते हैं, वहाँ पे ही आपको इसकी योगा ट्रेनिंग मिल सकती है। यहीं पे हमारे कन्वर्जेंस ब्लॉक है, उसमें 7th फ्लोर पे योगा सेंटर है पूरा। हमने कई बार देखा हमारे पास कई पेशेंट्स आते हैं वो व्हील चेयर पर लाए जाते हैं, तो सबसे पहले हम उनसे पूछते हैं कि आपके पैरों में कोई प्रॉब्लम है, क्या आप डॉक्टर मल्होत्रा के पेशेंट हो, क्या आपका नी रिप्लेसमेंट होने वाला है? वो कहते हैं नहीं, हम चल नहीं सकते। तो मैं सबसे पहले उनसे कहता हूँ आप जरा खड़े होकर मुझे दिखा दो एक बार। अगर वो खड़े हो जाते हैं उनसे हम कहते हैं अच्छा ठीक है, आप थोड़ी सी सिंपल एक्सरसाइज करके देखो। उनको हम इस तरह के पैम्फलेट्स देते हैं कि वो बैठे बैठे चेयर पे या व्हील चेयर बैठे बैठे सिंपल एक्सरसाइज करें, इस तरह के एक्सरसाइज करते हैं जिसमें उनको चेयर से उठना ही नहीं पड़ता। बैठे बैठे गर्दन हिलाते हैं, डीप ब्रीदिंग करते हैं, उनको सिंपल स्पायरोमीटर्स देते हैं, उससे उनकी लंग्स को एक्सरसाइज कर सकते हैं। बैठे बैठे अपने वो झुक सकते हैं, नीज को उठा सकते हैं। इसमें ऐसी कोई एक्सरसाइज नहीं होती जिसमें वो खड़े होंगे या गिर जाएंगे। फाइनली उनको खड़े होने की कोशिश करते हैं, कॉन्फिडेंस आ जाता है कि बीमारी के बावजूद वो एक्सरसाइज कर सकते हैं। एक बार उनको कॉन्फिडेंस आ जाए कि वो खड़े हो सकते हैं, फिर हम उनको कॉन्फिडेंस दिलाते हैं खड़े हो गए तो चलो आप कमरे के अंदर घूमो, कमरे के अंदर घूम गए तो कमरे के बाहर निकलो, फिर हमने कैसे अगली बार आप ओपीडी आओ तो व्हील चेयर मत आओ, चल के आना अंदर। तो इस तरह के छोटे छोटे प्रोग्राम्स हैं जिसमें कोई इक्विपमेंट की जरूरत नहीं होती और पेशेंट धीरे धीरे खुद पर भरोसा करने लग जाते हैं। तो इस तरह के हम प्रोग्राम यूज कर रहे हैं। थैंक यू। रिहैबिलिटेशन से मैं सवाल पूछना चाहूँगी कि मैडम आप हमें बताइए कि डेंजर्स ऑफ इमोबिलिटी क्या है, जब आपके पास पेशेंट्स आते हैं आप उन्हें किस तरह की एडवाइस काउंसलिंग और किस तरह की प्रिस्क्रिप्शन बताते हैं? हमारे पास पेशेंट्स आते हैं मेनली जो कि जिसको बहुत देर से वो बिस्तर पे होते हैं, लाइक किसी को स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हो गई, किसी को ब्रेन इंजरी हो गई, घुटने बहुत परेशान कर रहे हैं, उस वजह से वो चलना फिरना बंद कर रहे हैं काफ़ी देर से। तो एक एक चैलेंज होता है कि जिसने काफ़ी देर से नहीं चला फिरा उसमें बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें आ जाती हैं, जैसे मांसपेशी बहुत कमज़ोर हो जाती है, जो उनका खून का बहाव होता है वो भी गड़बड़ा जाता है, तो सडनली अगर उठ के वो चलने की कोशिश करें तो चक्कर आ जाते हैं, फिर उनको हड्डियाँ भी कमज़ोर होती हैं। तो बेसिकली जो सारी चीज़ें बेनिफिट्स हमने अभी बताई हैं वो सारे नेगेटिव चीज़ें उनमें होती हैं। सो हमें पहले उनको बेड पे ही बिल्डअप करना होता है बेड एक्सरसाइजेस देके, फिर धीरे धीरे उनको हम वेट बेयरिंग शुरू करते हैं और फिर मोबिलाइज करते हैं। सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि अगर आप बिल्कुल इमोबिलाइज हैं तो हिम्मत करके चाहे दर्द की दवाई लेके या और दवाइयाँ लेके चलना शुरू करना है धीरे धीरे, और फिर प्रोग्रेस करना है जैसे एक्सरसाइजेस के बारे में बताया। थैंक यू। थैंक यू डॉक्टर। डॉक्टर अनिल गोस्वामी, कम्युनिटी मेडिसिन पब्लिक हेल्थ, जो हमारा प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन डिपार्टमेंट है। सर, आई कॉल अपॉन यू टू एनलाइटन द ऑडियंस कि पहले और अब पहले एक्सरसाइज कैसे होता था, आजकल कैसा होता है। सर, थोड़ा सा हमारा टाइम ज़रा चल। सबसे पहले तो मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा कि जिन्होंने अपना इतना कीमती वक्त देके और इस प्रोग्राम को इतना सक्सेसफुल बनाया और महान बनाया और इसकी ज़रूरत महसूस की। बाहर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये शायद वो समझ नहीं आया जो आपको समझ आ गया, सो धन्यवाद। अब सबसे पहले मैं आपको 40-50 साल पीछे ले चलता हूँ। जो बुजुर्ग हैं वो 40-50 साल जो उनकी उम्र थी, सोचिए कि वो कहाँ थे और वहाँ पे वो क्या देखते थे। तो हम ये देखते थे कि हमारे ज़्यादातर लोग जो है देहात में रहते थे, बहुत मेहनत मजदूरी करते थे, खुश रहते थे और बीमारियों से काफ़ी उनको राहत मिली होती थी। समय के साथ बदलाव आया, हम सुख और बाकी सुविधाओं के आकर्षण में शहरों की तरफ जो है बढ़ गए, शहरों में आ गए और नतीजा ये पाया कि जो बीमारियां पहले नहीं होती थी, जिनको हम नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस बोलते हैं, चाहे वो हार्ट की बीमारी है, चाहे वो शुगर है, चाहे वो सांस संबंधी रोग है, चाहे वो कैंसर है, पहले शायद इतने नहीं दिखते थे, जो कि हमारे तौर तरीकों की वजह से, रहन सहन की वजह से इतने अब हमें दिखने लग पड़े। पहले जो सबसे पहले कोई भी महिला सुबह उठती थी
तो वो गोबर लेके अपने आंगन में अपनी किचन में पुताई करती थी और काफी उसकी फिजिकल एक्टिविटी होती थी, साफ सफाई भी होती थी, और उसके बाद उनको जो है पानी लाना पड़ता था कुएं में से या जहां भी उसका और स्रोत था, तो काफी वो जो है गतिविधियां होती थी। औरतें सुबह सुबह चक्की चलाती थी, काफी फिजिकल एक्टिविटी होती थी। फ्रोजन शोल्डर की उस टाइम कोई समस्या शायद नहीं होती थी, डॉक्टर साहब को मालूम है जो हमारे ऑर्थोपेडिशियन है। मसाला कूटने के लिए दोरी डंडा इस्तेमाल होता था, उसमें भी ताकत लगती थी। धान में से चावल निकालने के लिए भी मुसली में सारी मेहनत करनी पड़ती थी, तब उनकी दिनचर्या शुरू होती थी। अब हमारे जो वैज्ञानिक हैं, मुझे लगता है उन्होंने ना कुछ अच्छा किया या गलत किया, अब आप फैसला करेंगे। उन्होंने बहुत सारी चीजों का आविष्कार किया, नई नई चीजें बना दी। अब पानी की जगह बटन दबाते हैं, पानी मिल जाता है। कपड़े धोने हैं, वॉशिंग मशीन में कपड़े डाले, कपड़े धुल गए। चक्की चलानी नहीं पड़ती, बना बनाया आटा मिल जाता है। और यदि बाहर किसी बच्चे को बोलो जा बेटा आधा किलोमीटर दुकान है जाके सब्जी ले आओ, तो बच्चा कहता है मम्मी स्कूटर की चाबी कहाँ है, मोटरसाइकिल की चाबी कहाँ है। वो भी वहां तक उसको आने जाने की आदत नहीं रही है, इतने हम आराम प्रस्त हो गए हैं। तो मैं ये नहीं कहता कि आप सब उन कामों को दोबारा करो, मैं ये नहीं कह रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि आप इस उस दिनचर्या में यदि आपने कुछ बदलाव लाया तो सोचिए कि अब हमें क्या करना है, और यदि आप नहीं सोचेंगे तो आप भी काफी सारे रोगों से के अटैक में आ जाओगे। तो इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, वरना सब खो जाएगा, देर हो जाएगी तब। और इसी के साथ ही कई बार यह देखा गया है कि इंसान घर बदलता है, लिबास बदलता है, रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, फिर भी परेशान रहता है। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को खुद नहीं बदलता। जिस तरीके से उसको खुद बदलना है वो खुद नहीं बदलता। ऐसा इसी के लिए मिर्जा गालिब ने कहा है, उम्र भर गालिब यही भूल करता रहा, धूल चेहरे पे थी मैं आईना साफ। तो हम जिन लावों में, जिन भुलेखे में हम जी रहे हैं, हमें उससे ऊपर आना चाहिए और हमें वो सब एक्टिविटी करनी चाहिए जो एम्स के एक्सपर्ट्स ने अपनी पूरी जिंदगी का निचोड़ निकाल के आपके सामने प्रस्तुत की है, आपको रिक्वेस्ट किया है, आपको अग्रह किया है। तो यदि आप इन सब चीजों पे अमल रहेंगे तो आप खुश रहेंगे, आबाद रहेंगे और सारी अपनी परेशानियों से बचे रहेंगे। धन्यवाद। ये सब हमने किताबों से नहीं सीखा। जब हम कम्युनिटीज में जाते हैं तो वहां पे बुजुर्ग लोग, जिनको हम कई बार समझते हैं पढ़े लिखे नहीं है, इनको ज्ञान नहीं है, ये उनके खजाने से मैंने लिया है। वेरी गुड, थैंक यू, धन्यवाद। सबने हमें इंफॉर्मेशन की बजाय विजडम की तरफ बताया है। अब डॉक्टर अलका मोहन चुटानी, आवर चीफ ऑफ डायटेटिक्स डिपार्टमेंट, इन्होंने पहले भी पब्लिक लेक्चर ओबेसिटी पे करवाया है, हमें बताएंगे कि न्यूट्रिशन और एक्सरसाइज का क्या संबंध है। थैंक यू, नमस्कार सबको। जैसे पहले भी स्पीकर्स ने कहा है कि हर इंसान स्वस्थ रहना चाहता है और स्वास्थ्य के लिए डाइट, एक्सरसाइज एंड एडिक्वेट स्लीप बहुत जरूरी है। तो एक्सरसाइज के तो सभी गुण सारे एक्सपर्ट्स ने बताए हैं, पर उसके साथ साथ मैं सिर्फ भोजन का थोड़ा सा उसके ऊपर रोशनी डालना चाहूँगी। रिकमेंडेशंस की क्या एक्सरसाइज कितनी होनी चाहिए वो पहले स्पीकर्स और मेरी अगली स्पीकर बताएंगे। फिजिकल फिटनेस या फिजिकल एक्टिविटी क्या होती है कि एक हम स्ट्रक्चर्ड वे से उसको बार बार करते हैं तो या तो उसकी इंटेंसिटी कम होती है तो वो फिजिकल एक्टिविटी या फिटनेस के रूप में हमें ओवरऑल हेल्थ इम्प्रूव करती है, और अगर बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन इंटेंसिटी ज़्यादा तो वो एज स्पोर्ट्स, अगर आप किसी स्पोर्ट्स में जाना चाहें तो उसको कहा जाता है कि स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर रहे हैं। अब ये समझना चाहिए कि कोई इंसान फिजिकल एक्टिविटी क्यों कर रहा है। एक तो जैसे सबने बताया है कि उसके कितने फायदे हैं, तो फिजिकल फिटनेस के लिए कर रहा है। कई यंगस्टर्स होते हैं जो अपनी वेट लॉस या वेट गेन के लिए भी करते हैं,
तो उसके लिए उनको अपना बैलेंस खाने का एज वेल एज फिजिकल एक्टिविटी कितना करना है वो बहुत जरूरी है. सो वेट लॉस या वेट गेन और फिजिकल मसल टोनिंग के लिए किया जा सकता है. सिमिलरली जैसे बताया डॉक्टर संजय वाधवा और डॉक्टर मल्होत्रा ने कि एल्डरली में देखा गया है कि जब हमारे कई मसल्स हम यूज नहीं करते हैं तो देयर इज मसल लॉस हो जाता है. तो उसको भी करने के लिए हमने एक स्टडी करी थी अपने जेरियाट्रिक डिपार्टमेंट में, जहाँ पे फ्रेल जो एल्डरली थे उनको हमने देखा कि सिर्फ डाइट सप्लीमेंटेशन देने से या सिर्फ एक्सरसाइज करने से, और तीसरा ग्रुप जिनको हम एडिक्वेट डाइट प्लस एक्सरसाइज बताए, तो किस में ज़्यादा फायदा पाया गया और किस में सिम्टम्स बेटर हुए. तो यही देखा गया कि डाइट प्लस एडिक्वेट एक्सरसाइज, जो राइट एक्सरसाइज अगर की जाए तो वो मसल इम्प्रूव करता है और जो उसकी फ्रेलिटी की प्रॉब्लम है उससे इजाज पा सकते हैं. सो जैसे डॉक्टर मल्होत्रा ने अर्लियर कहा था कि फिजिकल फिटनेस या हेल्थ रिलेटेड फिटनेस के हम कैसे एट्रीब्यूट्स करते हैं कि कार्डियोपल्मोनरी एंड्योरेंस, मस्कुलर एंड्योरेंस, बॉडी कॉम्पोजिशन, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है. वेर स्पोर्ट एक्टिविटी में किसी को अगर टेनिस या फुटबॉल या वो सब खेलना है तो उसके अंदर एजिलिटी, बैलेंस, कोऑर्डिनेशन, स्पीड, पावर और रिएक्शन टाइम इम्प्रूव होता है. सो इसीलिए जो न्यूट्रिशन कंसिडरेशन है वह एक इंसान को जो सिर्फ फिजिकल फिटनेस के लिए चाहता है, रिजर्वेस जो एक स्पोर्टिंग एक्टिविटी बच्चा या बड़ा कर रहा है उसकी रिक्वायरमेंट फर्क हो जाती है. क्योंकि हम कई बार सोचते हैं कि फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं या जिम में जा रहे हैं तो शायद हमें एज स्पोर्टिंग एक्टिविटी जहाँ पे उनकी एडवर्टाइजमेंट होती है उसी तरह से हमें फॉलो करना है, वही हम गलती करते हैं. सो एक पर्सन जो फिजिकल एक्टिव है उसको एक नॉर्मल सिडेंट्री पर्सन की जैसे रिक्वायरमेंट है एनर्जी की, प्रोटीन की उतनी चाहिए. वेरस जो स्पोर्टिंग एक्टिविटी करता है, इंटेंस एक्टिविटी विच इज अप्रॉक्सीमेटली 3-4 घंटे ट्रेनिंग करना और हफ्ते में 4-5 बार करना, उसके अंदर जो एनर्जी ऊर्जा की हमारी जो रिक्वायरमेंट है, प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है वो बढ़ जाती है. पर इतनी भी नहीं बढ़ जाती जैसे कई एडवर्टाइजमेंट आते हैं कि आप प्रोटीन पाउडर ही बस खाते रहिए तो उससे मसल या वो हो जाएगा. उसकी भी एक लिमिट है. अब रिसर्च ने दिखाया है कि 1.5 to 2 मैक्सिमम 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको लेना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं लेना चाहिए. और जो डाइट है वो एक बैलेंस्ड होनी चाहिए फॉर अ नॉर्मल पर्सन और वेदर फॉर अ स्पोर्टिंग पर्सन, जिसमें जो हमारे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन स्रोत या वसा स्रोत, उनकी परसेंटेज एडिक्वेट होनी चाहिए. ये नहीं कि हम एक ही चीज़ पे ज़्यादा एम्फेसिस दें जैसे आजकल यंगस्टर्स कई बार देते हैं. और उसके अंदर भी अगर स्पोर्टिंग है तो स्पोर्ट्स एक्टिविटी में है तो प्री एक्सरसाइज, ड्यूरिंग एक्सरसाइज एंड आफ्टर एक्सरसाइज भी स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस हैं कि कितना कार्बोहाइड्रेट या क्या ड्रिंक लेनी चाहिए. कई मिथ्स हैं कि अगर हम एथलीट्स हैं या अगर जिम जाते हैं मसल बनानी है या वो 6-pack या 8-packs बनाने हैं तो हमें प्रोटीन इनटेक ज़्यादा करना है, वह बिल्कुल गलत है. जो मसल मास है दैट इज मोर विद दी ट्रेनिंग, विद दी एक्सरसाइज, रेजिस्टेंट ट्रेनिंग से, स्ट्रेंथनिंग ट्रेनिंग से, दैन जस्ट विद दी प्रोटीन इनटेक. तो एक हद तक प्रोटीन लेना चाहिए, उसके बाद इट हैज़ नो इफेक्ट ऑन द बॉडी, मतलब इट डज नॉट हेल्प इन इंक्रीजिंग द मसल मास. और दूसरा मिथ कई बार ये रहता है कि जो एथलीट्स हैं उनको ड्यूरिंग देयर स्पोर्ट्स एक्टिविटी उनको कुछ पीना नहीं चाहिए, उससे स्टमक क्रैम्प्स हो जाते हैं. ये भी सही नहीं है. नियमित मात्रा में कितना सोल्यूशन, जैसे जो भी ड्रिंक्स हैं जिसमें लगभग 100 ml में 1 या 1.5 चम्मच चीनी के बराबर, जैसे 6 या 8% कार्बोहाइड्रेट के बराबर फ्लूइड जिसके अंदर 150 से 200 ml तक वो लिया जा सकता है. दो पहले 1 घंटे में ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर 1 घंटे के अगर कोई स्पोर्टिंग एक्टिविटी 3-4 घंटे के लिए कर रहा है, जैसे आपके बच्चे अगर कर रहे हैं, अगर स्पोर्ट्स में जाते हैं, तो तब उनको हर 1/2 घंटे में वो दिया जा सकता है. इसके अलावा कई लोग सोचते हैं कि ORS इज अ गुड रिहाइड्रेटर एंड इट कैन बी गिवन ड्यूरिंग एक्सरसाइज, बट इसके बजाय जो जैसे स्पेसिफिक ड्रिंक्स हैं जो कार्बोहाइड्रेट जैसे मैंने पहले कहा 6 से 8% वाले वही लेने चाहिए, क्योंकि ORS दिया जाता है जब डायरिया या वॉमिटिंग, उस दौरान हमारा जो इलेक्ट्रोलाइट या वो जो लॉसेज हैं वो कहीं ज़्यादा होती हैं दैन जस्ट विद द स्वेट ड्यूरिंग स्पोर्टिंग एक्टिविटी.
लास्टली कई मिथ है कि सप्लीमेंट्स वाइटमिन्स ये भी लेने चाहिए। अगर तो कोई व्यक्ति में डेफिशिएंसी है या डेफिशिएंसी पाई गई है और उसका खाना संतुलित नहीं है तो उसको शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म इफेक्ट के लिए दे सकते हैं, बट इन द लॉन्ग टर्म एक बैलेंस डाइट जिसमें विटामिन बी ए सी डी कैल्शियम जिंक इन सब चीज़ें पूरी मात्रा में हो उस पर ध्यान देना चाहिए। थैंक यू। एक्सरसाइज इज द आउटपुट और एनर्जी एक्सपेंडिचर एंड प्रॉपर विजडम ओरिएंटेड डाइट इज द इनपुट टू बी एबल टू एक्सरसाइज। एंड नाउ आई विल इनवाइट आवर पैनलिस्ट फ्रॉम आवर ओन डिपार्टमेंट ऑफ फिजियोलॉजी डॉक्टर स्मिता पाटिल टू प्लीज टेल अस कि टू मच ऑफ अ गुड फूड कैन ऑल्सो बी बैड। वो बताएंगी हमें हाउ मच इज टू मच। थैंक यू सो मच मैम। बियॉन्ड नेसेसिटी एवरीथिंग बिकम्स अ पॉइजन। ज़रूरत से अधिक कुछ भी चीज़ अधिक मात्रा में अगर हम लेंगे तो वो हमारे लिए जहर का काम कर सकती है। तो ये क्या चीज़ है जो कि हमारे लिए नुकसानदायक हो सकती है? हमने अभी देखा है कि एक्सरसाइज करने से, व्यायाम करने से हृदय की गति बढ़ जाती है, ये हम सभी जानते हैं। पर हृदय की गति बढ़ने से भी कुछ नुकसान हो सकते हैं जो कि हाई रिस्क इंडिविजुअल्स में इवन हार्ट अटैक तक आ सकता है। रेस्पिरेटरी रेट ज़्यादा होने से चेस्ट पेन और थोड़ा सा लॉस ऑफ फाइन कंट्रोल ऑफ मूवमेंट हो सकता है। जनरलाइज लोकलाइज्ड मसल फटीग, मांसपेशियों का दर्द और थकान की महसूस हो सकती है। साइकोलॉजिकल अफेक्ट्स जो हैं इनके साथ में वो हो सकते हैं। और कई बार ये ऐसा देखा गया है कि जो शॉर्ट टर्म इफेक्ट्स ऑफ एक्सरसाइज हैं जो कि एक नियमित रूप से करने में होते हैं उनका रिवर्स इफेक्ट हो जाता है अगर वो ज़रूरत से अधिक मात्रा में किया जाता है। तो ये क्यों किया जाता है? कुछ लोग समझते हैं कि हम जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा हमें उसका बेनिफिट मिलेगा विदाउट क्लासिफाइंग इन टू द डिफरेंट टाइप्स। जैसे कि सर ने बताया था कि जो स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस हैं या जो योगा या और तरह के एक्सरसाइज हैं उनको किए बगैर, उनका कॉम्बिनेशन किए बगैर अगर हम एक ही चीज़ करेंगे तो वो हमारे लिए नुकसानदायक हो सकता है। और दूसरा ये रीज़न होता है एक एंडोर्फिन्स हाई का, जो कि आपको बहुत खुशी का आभास देता है जो कि एडिक्टिव हो सकता है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपको इस तरह का एडिक्शन है या दिस इज बिकमिंग टू मच? तो अगर आप अपने काम से छुट्टी लेते हैं या वर्क पार्टीज अपॉइंटमेंट्स फैमिली को टाइम नहीं देते हैं, उस टाइम में आप प्रेफर करते हैं कि नहीं हम तो जिम में वर्कआउट करेंगे, आप अगर अपनी इंजरी दर्द सिकनेस के बावजूद व्यायाम करते रहते हैं, अपने दर्द को इग्नोर करते हुए, अपनी बीमारी को इग्नोर करते हुए, तो डेफिनेटली वो आपको फ़ायदा नहीं पहुंचाएगी, वो आपको नुकसान भी पहुंचाएगी। बीच में रेस्ट डेज नहीं लेते हैं, बीच में रिलैक्स नहीं करते हैं, मेडिटेट नहीं करते हैं, तो वो भी आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो ये कई चीज़ें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। और जो WHO की रिकमेंडेशंस है अगर हम उसके हिसाब से जाएंगे तो वो डिफरेंट एज ग्रुप्स के लिए डिफरेंट रिकमेंडेशंस हैं। जैसे कि सर ने बताया कि फ्रीक्वेंसी, इंटेंसिटी, टाइम और टाइप ऑफ एक्सरसाइज पे डिपेंड करता है। और जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है हमारा जो कॉन्सेंट्रेशन है वो एरोबिक से स्ट्रेंथ मेंटेनेंस और स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज की तरफ जाना चाहिए। तो जैसे छोटे बच्चों का है उनका मॉडरेट टू सीवियर में एरोबिक ट्रेनिंग हो सकता है आराम से। जैसे जैसे मिडिल एज की तरफ हम बढ़ते हैं तो उसमें स्ट्रेंथ ट्रेनिंग और स्ट्रेच ट्रेनिंग का बहुत रोल है। और जैसे उम्र बढ़ती है तो हमें स्ट्रेचिंग में और रिलैक्सिंग एक्सरसाइजेस में ज़्यादा ध्यान देना है। जो गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका है उन्होंने अपने सिटीजन्स के लिए ये नॉर्म रखा हुआ है कि 60 to 90 minutes बच्चों के लिए और 60 minutes एडल्ट्स के लिए। और जो हमारे इंडियन लिटरेचर है उसमें जो सपोर्ट किया गया है, जो कंसेंसस है उसमें है 60 मिनट्स ऑफ फिजिकल एक्सरसाइज एक्टिविटी एवरी डे, जिसमें कि हम बात करते हैं कि 30 मिनट जो है वो मॉडरेट इंटेंसिटी वर्कआउट होना चाहिए।
तो हम कैसे बताएंगे कि ये मॉडरेट इंटेंसिटी वर्कआउट है? हम पैदल तो चल रहे हैं, तो मॉडरेट इंटेंसिटी वर्कआउट ले टर्म्स में या कॉमन टर्म में हम ऐसे कहेंगे कि हम अपने हमारे अगर दोस्त के साथ वॉक कर रहे हैं तो हम उसके साथ बात कर सकते हैं, गप्पे तो नहीं मार सकते, आराम से बात करते हुए, थोड़ा सा हाँफते हुए, बट नॉट आउट ऑफ ब्रेथ, इतना भी नहीं कि हमारा सांस चढ़ जाए। 15 minutes ऑफ वर्क रिलेटेड एक्टिविटी एंड 15 minutes ऑफ एनी मसल स्ट्रेंथनिंग एक्टिविटी, स्ट्रेचिंग एक्टिविटी, ये टोटल ऑफ 60 minutes ये हमें फ़ायदा पहुँचाएगा। बच्चों के लिए 60 minutes ऑफ मॉडरेट इंटेंसिटी कोई भी किसी भी तरह का खेल या प्लेइंग एक्टिविटी बच्चों के लिए। तो जस्ट टू समराइज, ये 3 भाग हैं हमारे सेहत के लिए, जो कि है स्लीप, एडिक्वेट स्लीप 7 से 9 घंटे एक दिन में, एडिक्वेट न्यूट्रिशन, शॉर्ट मील्स, छोटी छोटी मील्स 5 से 7 बार एक दिन में, एडिक्वेट वाटर, जैसे अभी अभी मैम ने कहा, इनफ वाटर, इनफ हाइड्रेशन एंड एडिक्वेट एक्सरसाइज 1 हफ्ते में। अगर आप रोज़ नहीं कर पाते हैं तो उसमें कोई इशू नहीं है, हफ्ते में 150 minutes विच कैन बी ओवर द पीरियड ऑफ 5 days, 7 days और इवन 3 days एज पर योर फ्री टाइम, अलॉन्ग विथ स्ट्रेंथ ट्रेनिंग एक्सरसाइजेज एंड स्ट्रेचिंग। थैंक यू सो मच। Thank you very much. I will thank Director Sir, our HOD, speakers and panelists for their time, effort and the knowledge exchange. Now we will start with the question answer session. We have a huge pile of questions और हम इनको अपनी पूर्ण क्षमता से करेंगे आंसर। डॉक्टर कुछ गो फॉर अनदर मीटिंग सो आई विल जस्ट टेक योर लीव। थैंक यू वेरी मच। अगर आप स्विमिंग नहीं भी करते पूल में चलते हैं तो बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, इसके अलावा चलना अपने आप में अच्छी एक्सरसाइज है, और जिसको हम क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइजेस कहते हैं, क्वाड्स एक्सरसाइजेस, जिसमें कि आपके थाई के मसल्स को आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, वो इसके लिए सबसे ज्यादा यूजफुल और सबसे अच्छी एक्सरसाइज है। रनिंग मना नहीं होती है नी इम्प्लांट के बाद में, लेकिन एक बात याद रखिए, जितनी रनिंग की स्पीड बढ़ती है उतना गुस्से पे स्ट्रेस बढ़ता जाता है, तो आपको 3 से 4 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ज्यादा नहीं दौड़ना चाहिए, और अगर आपके घुटने में इम्प्लांट नहीं भी है, थोड़ा बहुत आर्थराइटिस या पेन शुरू हो गया, अभी 3 से 4 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ज्यादा आपको नहीं पड़ना। बीमारी के हिसाब से कई बार एक्सरसाइजेस मॉड्यूलेट करनी पड़ती है, कई पेशेंट्स को एक खास तरह की एक्सरसाइज बेनिफिट करती है, फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस, दूसरे पेशेंट्स को बिल्कुल उससे उल्टी एक्सरसाइज एडवाइजेबल होती है, तो पहले एक बार कम से कम अगर आपको इतनी मेजर स्पाइन की प्रॉब्लम है तो इसको अपने डॉक्टर से परामर्श करें, और जिस तरह की एक्सरसाइज है उसको सुपरविजन में फिजियोथेरेपिस्ट से सीखें, और उसके बाद आप घर पे कर सकते हैं। थैंक यू सर। इन्होंने शुक्रिया अदा किया है, एंड देन दे वांट अबाउट डाइट्री requirement against chronic diseases and also cannot read it well properly. Yes, they want to know routine exercises for daily life and also about aging ke liye. I think Dr. Sanjay aap bata sakte hain. For senior citizens, एक चीज मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि कोई भी एक फॉर्मूला सबके लिए एप्लीकेबल नहीं है, हर एक की समस्या भिन्न होती है, हर एक के शरीर का रेस्पॉन्स एक एक्टिविटी के लिए भिन्न होता है, तो हम नॉर्मली रिकमेंड करते हैं कि एक्सरसाइज प्रोग्राम आफ्टर एडवाइस एंड कंसल्टेशन इंडिविजुअलाइज होना चाहिए, जैसे आप अपने पैर का जूता अपने पैर के साइज के अनुसार ही पहनते हैं, उसी प्रकार एक्सरसाइज प्रोग्राम भी अपनी जरूरत के अनुसार बनवाइए कंसल्ट करके, लेकिन कुछ जनरल नियम होते हैं
कि अगर आप बहुत दिनों से बिस्तर पर लेटे हुए हैं तो आप पहले बिस्तर से बाहर निकल के साइड में कुर्सी पर बैठिए, उसके बाद खड़े होकर देखिए कि कहीं आपको ब्लैकआउट चक्कर वगैरह तो नहीं आते, बैलेंस बिगड़ता तो नहीं है, हृदय की गति बहुत तेज तो नहीं होती है। उसके बाद अगर आप चलना शुरू करते हैं तो अपनी पल्स पे ध्यान रखिए कि आपका पल्स रेट कितना होता है। अगर पल्स रेट बहुत तेज बढ़ता है और उसके बाद एक्टिविटी कम करने के बाद बहुत देर तक हायर साइड पर ही रहता है, जल्दी से नॉर्मल नहीं आता, तो दोबारा से अच्छे डॉक्टर को दिखाइए, क्योंकि कई बार बैकग्राउंड इलनेसेस होती हैं, एसिम्प्टोमेटिक इलनेसेस होती हैं जो फिजिकल एक्टिविटी के बाद उभर कर आती हैं और पता चलती हैं। तो अपनी सेफ्टी के लिए जरूरी है डॉक्टर को कंसल्ट करिए और अपनी हेल्थ सिचुएशन के अकॉर्डिंगली इंडिविजुअलाइज्ड एक्सरसाइज प्रोग्राम बनवाइए। लेकिन जैसे हमने प्रोग्राम में बताया कि आधा घंटा अगर आप कंफर्टेबल वे में सैर कर सकते हैं रोजाना, तो ये बहुत अच्छी शुरुआत है।